the brain behind these detox series, Dr. Archana Patil, who has been putting a lot and lot of efforts for continuing the series. So I would now hand over the dais to Dr. Archana Patil. Thank you so much, Bandekar Madam. Respected President, IMA Maharashtra State, Dr. Suhas Pingle Sir, Honorary Secretary, Dr. Mangesh Patel Sir, Chairperson of Mission Pink Health, IMA Maharashtra State, Dr. Jyoti Chudgupkar Madam, Convener, Dr. Archana Bandekar, respected Speaker for the day, Dr. Prashant Kariya, and of course, you know, all the participants who have joined today on this wonderful Sunday morning to listen to something which is very, very close to, you know, the heart of all the parents and all the teachers, because we all do get angry. I mean, anger is, I think, a very natural emotion that we all do get. In fact, you know, it's a healthy emotion when we express it appropriately. But some kids are frequently angry and they, you know, struggle to enjoy life. So at times that factors that can contribute to a child feeling angry or expressing anger in a challenging way, like unresolved feeling or mental health issues, because they really do not know how to express themselves otherwise. But some kids just have a lower tolerance for frustration than others. So let us understand more about anger in children from our expert, Dr. Prashant Kariya. And he's going to be speaking on many aspects of anger management in children. So what is anger? Basically, it is really harmful. Would we call every expression of anger as an angry child? Would we call it really that? So is anger really harmful? What are the triggers of anger? What are the signs of anger? What are the consequences of anger? And how do we really manage, you know, anger in children? So I have the pleasure of introducing our speaker for today, Dr. Prashant Kariya. Yes, is my screen visible to all? Yeah, okay. So Dr. Prashant Kariya, he is MD Pediatrics with PG Diploma in Pediatric Nutrition from Boston. He has done certificate courses in clinical management of HIV in children from University of Washington, global adolescent health management from University of Melbourne, adolescent health management from D.Y. Patil Medical College, Pune. He is state academic coordinator for basic newborn care and resuscitation program, Indian Association of Pediatrics from 2017 till date. He is past president, Surat Pediatric Association, past secretary, Adolescent Health Academy, Surat. He is director and CEO, Param NICU and Children Hospital in Gujarat. He is founder, trustee and president, Drashti Foundation and Yuva Mitra Foundation, Gujarat. He has authored various books on adolescent health in Gujarati as well as in English, and he's recipient of multiple awards. So we have got someone who is, you know, going to be speaking and giving us really take-home messages and few practical pointers and make us understand easily what makes children angry and what we should and we should not do as parents, you know, to try and have you know, a healthy expression in our child. So over to you, Dr. Kariya. Thank you, Arshna ma'am. Ma'am, aapne jo introduction diya na, usme ek cheez bolna bhool gaya tha, jo main presentation dunga tab bataunga. Before this, I really thank Maharashtra IMA. Mere liye surprise tha ke jab maine... Sir, may I just interrupt you for a second? We have got our past national president, you know, of Indian Medical Association, Dr. Ashok Adav, sir. Sir, a warm welcome to you. Yes, sir. Yeah, welcome Ashok sir. So ma'am, ये मैं बोल रहा था कि जब महाराष्ट्र IMA के लिए मिशन पिंक हेल्थ के अंदर ये टॉक देनी थी ना, तो सुबह सुबह मेरे पास गुजरात IMA से मैसेज आना चालू हो गए. Sir, can we join? Sir, can we join? And I'm happy that you people are spreading it all across the world. मतलब मैंने अपनी तरह से ज़्यादा spread नहीं किया, but then yes, Gujarat IMA knows. So thank you to President Dr. Suhas Pingle sir, Secretary Mangesh Patel sir, Dr. Jyoti ma'am, Dr. Arshna, both the Arshna ma'ams, and एज आई सेड कि जब मेरा इंट्रोडक्शन दिया गया ना, तो उस टाइम पे एक चीज जो मुझे लगा कि मिस है, उससे ही मैं अपना सेशन चालू करूंगा. वो इसलिए कि हमने स्कूल में ये देखा था कि जो एंग्री बर्ड होता है ना, उसी को आप ये टॉपिक देते हैं कि बस ये कैसे कहा जाता है. सो आई वॉज दी एंग्री यंग मैन इन माई यंग पीरियड्स, एंड उससे आई सफर्ड अ लॉट. थोड़े प्रॉब्लम्स भी हुए थे, but then thanks to my mentors and teachers and everybody who channelized my energy of anger into other things, and
I converted anger into other expressions. So thank you. Over here, I thank my teacher, Dr. Swati Bhave ma'am and Dr. NKC Nair sir, ke jinse main kafi kuch seekha hu aur kuch aapse bhi dikhane wala hu sir. तो जब मैंने सूरत में ये टॉक ली थी ना कि एंगर मैनेजमेंट इन चिल्ड्रन, तो वहां पे सब बच्चों ने मुझे यहाँ पे बोल दिया था, कृपया यहाँ पर ज्ञान ना बांटे, यहाँ पर सभी ज्ञानी है, सबको पता है एंगर क्या होता है, क्या नहीं होता, कैसे कंट्रोल करना है. इवन मेरी ओपीडी में जो दिखाने आते थे ना बच्चे 10 साल से, उनसे मैं पूछ रहा था बेटा एंगर को कंट्रोल कैसे करते हैं, सर इसमें क्या है, रिवर्स काउंटिंग करना चालू कर दो, बॉल को स्क्वीज करना चालू कर दो. दे ऑल नो द बेसिक्स ऑफ एंगर मैनेजमेंट, बट देन एवरीबडी वॉज हैविंग अ इश्यू which Duryodhan was having. Duryodhan बोलता था जाना मैं धर्मम न च में प्रवृत्ति, जाना मैं अधर्मम न च में निवृत्ति. मतलब धर्म क्या है मुझे पता है पर मैं उसका पालन नहीं कर सकता, और अधर्म क्या है वो मुझे पता है पर मैं उससे निवृत्त भी नहीं हो सकता. ऐसे ही टीनेजर के साथ होता है, एंगर क्या है मुझे पता है लेकिन उसको कंट्रोल कैसे करना है, उसको चैनलाइज कैसे करना है ये मुझे पता नहीं है. कल जब मैं हमारे घर में, हम लोग एक सीरियल देखते हैं राधा कृष्ण, उसमें मैंने ये देखा, इसलिए मैंने ये स्लाइड उसमें डाल दी. उसमें जो सबसे ज्यादा काम माने जाते थे कृष्ण, वो हमेशा बोलते थे मुझे गुस्सा नहीं आता है. उन्होंने भी शिशुपाल को 99 वार्निंग दी और 100 जब मिस्टेक शिशुपाल की हुई तो उस टाइम पे भी उनको गुस्सा आया था, तो वो गुस्सा खराब नहीं था. क्यों? क्योंकि कृष्ण ने बोला था कि अगर गुस्सा आपके ऊपर हावी हो जाता है तो वो नुकसान करेगा, अगर आपके कंट्रोल में गुस्सा है तो वो कभी नुकसान नहीं करेगा. सो यहाँ पे अगेन मैं एक थोड़ी सी छोटी सी वीडियो क्लिप चलाऊंगा. आई जस्ट वॉन्ट के ये चल, आवाज आ रही है ना सबको? अरे क्या बताऊं, कल रात को मैं ऐसे फंसी सॉरी भैया, सारे कपड़े खराब कर, आवाज आ रही है? इफ एनीवन कैन से यस, को-होस्ट. यस यस इट इज कमिंग. या सो यहां पे जो एमएलए थे, उन एमएलए को कभी गुस्सा नहीं आता एंड उनको माना जाता था कि ये एकदम ही ऐसे व्यक्ति हैं जिनको कुछ भी कर दो गुस्सा नहीं आएगा. आगे देखते हैं. गुस्सा नहीं करते भैया, गुस्सा नहीं करते, गरीब आदमी है, गलती हो जाती है, जाओ बेटे जाओ अपना काम करो, जाओ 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 जाओ. सॉरी सर, गुस्सा नहीं करते. कमाल का आदमी है, उसके पूरे कपड़े खराब हो गए लेकिन माथे पर शिकन तक नहीं आई. कौन है ये बंदा? अरे देवता पुरुष है, गुस्सा क्या होता है इन्हें अभी तक मालूम ही नहीं. बापू का दूसरा रूप है, लोग इन्हें शांतिपति कहकर बुलाते हैं. इसकी शांति तो मैं 2 मिनट में भंग कर सकती हूँ. रहने दो मधु, तुम सर पटक के मर जाओगी ना तो भी इसे गुस्सा नहीं आएगा. तो लगी शर्त, मैं बिना कुछ बुरा भला कहे इसकी वो हालत कर दूंगी कि अपने कपड़े फाड़ कर पागलों की तरह चिल्लाने लगेगा और यही मैनेजर इसे पागल खाने भिजवा देगा. इट्स इम्पॉसिबल, इट्स पॉसिबल. अगर मैं ये कर दूं तो तुम अपना जूता अपने सर पे मारोगी. डन डन ओके. शांति पति भगवान की देन है. क्या है कि क्रोध को मैं बहुत दूर रखता हूँ अपने से. नमस्ते जी. नमस्ते सर, मुझे आपसे 2 मिनट जरूरी बात करनी है, क्या मैं यहाँ बैठ सकती हूँ? जी तशरीफ रखिए. ओह थैंक यू, थैंक यू. जी बताइए बात क्या है. जी बात यह है कि पहले आप वादा कीजिए आप गुस्सा नहीं होंगे. भला मैं क्यों गुस्सा होने लगा, आप बात बताइए. मैं बात तो बता देती लेकिन मुझे डर है कि आपको गुस्सा आ जाएगा. नहीं नहीं नहीं, आप तो खाम खा डर रही हैं, मुझे गुस्सा कभी आता ही नहीं, निसंकोच होकर बताइए. ठीक है, बात यह है कि नहीं जाने दीजिए, आपको गुस्सा आ जाएगा. देखिए बहन, मैं आपको बता चुका हूँ मुझे गुस्सा नहीं आता, आप अपनी बात मुझे बताइए. देखिए देखिए, आपको थोड़ा गुस्सा तो आ रहा है. मुझे गुस्सा नहीं आता बहन, आप प्लीज बताइए आपकी बात क्या है. आप झूठ बोल रहे हैं, आपको गुस्सा आ रहा है. देखिए भगवान कसम मुझे गुस्सा नहीं आ रहा है, प्लीज मेहरबानी करके आप अपनी बात बताइए. जाने दीजिए, आपको गुस्सा आ रहा है. एक मिनट मैडम, एक मिनट आप रुकिए. राम प्रसाद मेरी सूरत देखकर बताओ मुझे गुस्सा आ रहा है? हाँ साहब, थोड़ा थोड़ा आ रहा है. ये गुस्सा नहीं है, ये गुस्सा है. आपके माथे से पसीना टपक रहा है. क्या बात कर आप, आपकी आंखों में खून उतर आया है. आपके नाक के नथुने फूल रहे हैं और आपके मुंह से आग बरस रही है. और आप कह रहे हैं आपको गुस्सा नहीं आ रहा है? नहीं आ रहा है, मुझे गुस्सा नहीं आता, नहीं आता, नहीं आता, नहीं आता. मैनेजर मैनेजर
यस सर। मेरे चेहरे पर तुझे गुस्सा नजर आ रहा है? आ रहा है। गुस्सा दिखाइए, गुस्सा लगाइए। मुझे गुस्सा नहीं आता, मुझे गुस्सा नहीं आता। यार टकलू, मेरे हमदम, मेरे दोस्त, मेरे चेहरे पे तुझे ये गुस्सा नजर आ रहा है? गुस्सा तो है। ये गुस्सा नहीं है, ये गुस्सा नहीं है, नहीं है, नहीं है। बोल, मुझे गुस्सा नहीं आता। बोल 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 बोल, मुझे गुस्सा नहीं आता, मुझे गुस्सा नहीं आता। जान नहीं आता तेरी, बोल दे, मुझे गुस्सा नहीं आता, मुझे गुस्सा नहीं आता। चलिए मैडम, जूता उतारिए और अपने सर की शोभा बढ़ाइए। कल रात को तुम कहाँ थी? सो ये आपने देखा कि जिसको गुस्सा नहीं आता था और जो बोल रहा था ना कि मुझे कभी गुस्सा नहीं आता, कभी गुस्सा नहीं आता, उसको भी गुस्सा आने लगा। क्यों? एक्सटर्नल एनवायरनमेंट ने ट्रिगर किया। जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट ने ट्रिगर किया उसकी वजह से जो एकदम शांति का दूत माना जाता था उसको भी गुस्सा आना चालू हो गया। मुझे लगता है अर्चना मैम ने शायद मुझे इसीलिए पसंद किया होगा कि मैंने बहुत टाइम, थोड़े टाइम पहले ये पोस्ट रखी थी जिसमें लिखा था गुस्सा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और वहां पे मैंने एडमिट भी किया था कि मुझे गुस्सा आता है। तो शायद उन्होंने सोचा कि जिसने खुद गुस्सा किया है और जिसने खुद गुस्से को कंट्रोल किया है उससे ही हम बात करते हैं। तो यहाँ पे जैसे अजय देवगन बोलता है ना, आता माजी सतक, तो गुस्सा क्या होता है? आई एम हैप्पी दैट समवन इन द बिगिनिंग सेड गुस्सा एक इमोशन। हमको सबसे पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि एंगर एक नॉर्मल इमोशन है। अगर हम इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो ज्यादा प्रॉब्लम होगा। जितने भी इमोजीज पीछे बैकग्राउंड में दिख रहे हैं वो सारे कोई ना कोई इमोशंस हैं। तो हमें ये ध्यान रखना है कि भाई गुस्सा सबको आता है, पर उसको हम कैसे चैनलाइज करते हैं, वो हमारे ऊपर हावी होता है या हम उसके ऊपर हावी होते हैं, उसके ऊपर से उसके कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। हमको यहाँ पे बाबा के जो वचन होते हैं वो बहुत जल्दी समझ में आते हैं। तो ये बाबा ये कहते हैं कि गुस्सा मतलब अगर किसी ने या कोई चीज ऐसी है जिससे आपको अच्छा नहीं लगा, या किसी ने आपके साथ कुछ डेलिबरेटली रॉन्ग किया और फिर आपका जो रिएक्शन आया वो गुस्सा होता है। तो इस गुस्से को जब भी हम आता है तब हम, प्रॉब्लम ये होता है कि हम देखते हैं कि वो सामने वाला गुस्से में है, पर हम ये भूल जाते हैं कि ये जो दिखता है ना वो टिप ऑफ आइसबर्ग ही है। इसके नीचे बहुत सारे इमोशंस होते हैं। आप सोचो आपको गुस्सा कब आता है। से फॉर एग्जाम्पल अगर कोई मेरे साथ कंपेरिजन करे कि प्रशांत तो बिल्कुल ही दिखने में अच्छा नहीं है, मेरे लिए कुछ अलग से कमेंट करे, तो वो जो रिजेक्शन का फीलिंग आएगा उस फीलिंग से मुझे गुस्सा आएगा। अगर मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ जिससे मुझे दुख हुआ, दुख मतलब से फॉर एग्जाम्पल आज टीनेजर्स में होता है कि वो प्यार में आ जाते हैं, एक ऑपोजिट अट्रैक्शन हो जाता है, उस टाइम पे लड़की ने मना कर दिया, रिजेक्शन आया, दुख हुआ, तो भी गुस्सा आता है। हमने परीक्षा में मेहनत की, मार्क्स कम आए, टीचर ने कम मार्क्स दिए, हमारी मेहनत का फल नहीं मिला, तो भी गुस्सा आता है। हम कभी कभी किसी से जलन होने लगते हैं कि इससे मेरे से ज्यादा मार्क्स आ जाते हैं, ये मेरे से ज्यादा फेमस है, इसके पास मेरे से ज्यादा पैसे हैं, ये जेलसी की जो फीलिंग होती है उससे भी गुस्सा आ जाता है। और हमने ये भी देखा हुआ है कि ओवर द पीरियड ऑफ लास्ट टू ईयर्स जो कोरोना पेंडेमिक हुआ है उसमें डिप्रेशन बहुत ज्यादा आ रहा है। पहले ये देखा गया था कि अराउंड 5-10% ऑफ Adolescents were having a depression. Now the figure has doubled. उन teenagers में इतना ज्यादा depression आ गया है कि वो अपनी बात बता नहीं सकते और उसकी वजह से भी उनको गुस्सा आता है। कई बार ये भी होता है कि ये एज ऐसी है कि इस एज में आप बड़े हो रहे होते हैं, teenagers बड़े होते हैं तो फिजिकल चेंजेस आते हैं, इमोशनल चेंजेस आते हैं, सेक्शुअल चेंजेस आते हैं। कई बार ऐसा होता है कि पेरेंट्स आपको बोलेंगे कि बेटा तू अब बड़ा हो गया है, तुझे ध्यान रख के काम करना चाहिए, और फिर जब बेटा बोलता है कि पापा मुझे बाइक चलानी है तो सडनली पेरेंट्स बोलते हैं कि नहीं तू तो बहुत छोटा है, तो वो जो कंफ्यूजन का फीलिंग आता है उससे भी एडोलेसेंट को गुस्सा आता है। एडोलेसेंट को गुस्सा क्यों ज्यादा आता है उसके पीछे भी साइंटिफिक रीजन है। हम जो देखते हैं हमारा जो ब्रेन है उसमें एक लिम्बिक सिस्टम होता है, तो लिम्बिक सिस्टम सारे इमोशंस को कवर करती है, तो उसके अंदर एक अमाइग्डाला होता है, ये एडोलेसेंट्स में बहुत ज्यादा रिएक्टिव होता है। तो जब भी छोटी छोटी बात पे उनको गुस्सा आना चालू हो जाता है। गुस्सा आने से होता क्या है कि उनकी वो सिस्टम एक्टिवेट होती है, वो सिस्टम हाइपोथैलेमस को सिग्नल भेजती है, हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी को सिग्नल भेजता है, पिट्यूटरी एड्रिनल को सिग्नल भेजती है, और वहां से कॉर्टिजोल्स, एड्रिनल्स, ये सब हार्मोन सीक्रेट होते हैं जिनको हम स्ट्रेस हार्मोन्स बोलते हैं। इन हार्मोन से भी बच्चों को गुस्सा आता है। तो हम ये सब चीजें अगर ध्यान में रखेंगे तो हमें पता चलेगा कि ये गुस्से के पीछे क्या क्या चीजें होती है। तो यहाँ पे
मैं आगे बढ़ू उससे पहले मैं सबको थोड़ी सी एक्सरसाइज देना चाहूंगा। सब लोगों को कभी ना कभी अपनी लाइफ में गुस्सा आया होगा, बट देन कॉमन कॉजेज होते हैं। कॉमन कॉजेज मतलब आज मुझे हॉस्पिटल जाना था सुबह सुबह और घर पे मेरी बेटी बोलती है पापा आप हॉस्पिटल मत जाओ, आज आप घर पे ही रह जाओ, मैं लेट हो रहा हूं, मुझे अपने ऑफिस में जाना है, तो मुझे गुस्सा आ जाएगा। आज मैं कहीं जा रहा था अचानक से ट्रैफिक जैम मिल गया तो मुझे गुस्सा आ जाएगा, ये ट्रैफिक जैम क्यों है, मुझे जहां पहुंचना है मैं पहुंच नहीं पाऊंगा। मैं बहुत मेहनत करता हूं पर फिर भी मुझे जितने पैसे चाहिए उतने नहीं मिल रहे तो भी मुझे गुस्सा आएगा। तो सब अपने जो टॉप कॉजेज ऑफ एंगर हैं वो अपने पैड पे लिख के रखेंगे कि ये कारण है जिसकी वजह से मुझे गुस्सा आता है। मुझे शायद गुस्सा इसलिए भी आता है कि मेरा बेटा अब मेरे सामने बोलने लगा है, मैं उसको पहले समझाता था कि ये कर तो कर लेता था पर अब वो नहीं कर रहा तो भी मुझे गुस्सा आएगा। तो जितने भी पेरेंट्स हैं या जितने भी टीनेजर्स हैं वो अपने टॉप कॉजेज ऑफ एंगर लिख के रखेंगे। वो लिख के इसलिए रखेंगे कि जब हम आगे जाएंगे तो उसके ऊपर क्या करना है वो पता चलेगा। जैसे कोई इवेंट्स होती है उस इवेंट से हमें हमारे जो इमोशन होते हैं वो ट्रिगर हो जाते हैं और हमें गुस्सा आना चालू हो जाता है। कई बार हमें टिपिकल पर्सन से गुस्सा आता है, ये है ना इससे मेरी बनती नहीं है बिल्कुल, ये हमेशा मेरी मजाक उड़ाता रहता है। या फिर हम कहीं ग्रुप में कहीं हैं तो उस ग्रुप में जहां जिस जगह पे हैं उस जगह पे लोग ऐसे होते हैं जो हमारा हमको बुली करते रहते हैं तो हमें मजा आता है। या फिर कोई गेम हम खेल रहे थे जिसमें अनफेयर प्ले हुआ, जीतना मैं ही चाहिए था या फिर ये टीम जीतनी चाहिए थी पर अंपायर ने गलत डिसीजन लिया, ये इनजस्टिस है, इससे भी गुस्सा आता है। और कई बार ऐसा होता है कि हम प्रिपेयर्ड नहीं होते और फेल होते हैं तो हम रॉन्गली ब्लेम करना चालू कर देते हैं। अगर कोई मेरा ईगो हर्ट करेगा तो मुझे गुस्सा आएगा, कोई मुझे ह्यूमिलेट करेगा, कोई मुझे क्रिटिसाइज करेगा तो मुझे गुस्सा आएगा। और कई बार तो ये होता है कि मुझे जो चाहिए था वो नहीं मिल रहा, उस डिसअपॉइंटमेंट से भी मुझे गुस्सा आना चालू हो जाता है। और आगे जैसे मैंने बताया वैसे हम ह्यूमंस हमेशा से एक और इमोशन भी साथ में लेके चलते हैं, वो होता है जेलसी। तो उस जेलसी से भी हमें गुस्सा आ सकता है। नाउ व्हेन वी एक्सप्रेस इस गुस्से को उस टाइम पे ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है दैट वी नॉर्मली हार्म आइदर सेल्फ और पीपल और द प्रॉपर्टी। तो एंगर मैनेजमेंट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि हम अपने आप को नुकसान नहीं करेंगे, हम किसी और को नुकसान नहीं करेंगे और हम किसी प्रॉपर्टी को नुकसान नहीं करेंगे। तो हमें आज यही सीखना है कि हम अपने बिहेवियर को कैसे चेंज करेंगे, कैसे कंट्रोल करेंगे और हम अपने इमोशंस पे भी कैसे कंट्रोल लाएंगे। ये जानने के लिए अगेन एक दूसरा चीज इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है माय एंगर ट्रिगर। जैसे हमने बोला ना कि टॉप कॉजेज ऑफ एंगर ऐसे एंगर के ट्रिगर होते हैं। अगर आज मैं यहाँ पे बैठा हूं शांति से बैठा हुआ तो अगर बीच में कोई डिस्टर्बेंस आ गया, कोई बीच में बोल बोल करने लगा तो मेरा कंसंट्रेशन नहीं हुआ तो वो मुझे उससे गुस्सा आ सकता है। तो ये ट्रिगर्स भी होते हैं जो एक मैचस्टिक की तरह होते हैं, वो मैचस्टिक जैसे ही जलती है तो वो फायर बढ़ा सकती है, तो वो भी हमें जानना जरूरी होता है। तो इस टाइम पे हमें ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि मुझे क्या, व्हाट मेक्स मी एंग्री फर्स्ट इंपॉर्टेंट, सेकेंड हाउ डू आई नो दैट आई एम गेटिंग एंग्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मुझे पता चलना चाहिए कि मैं क्यों गुस्सा हो रहा हूं या कैसे चेंजेस मेरी बॉडी में आ रहा है। तो ये अगर हम जानेंगे तो उससे बहुत फायदा होगा। जैसे मैंने बोला वैसे कि जब अमाइग्डाला से सिग्नल हाइपोथैलेमस में गया, पिट्यूटरी में गया, एड्रेनल्स में गया, कॉर्टिसोल रिलीज हुआ, इन सब हॉर्मोन्स की वजह से ये हो जाता है कि हमारे बॉडी के अंदर जो चेंजेस आते हैं उसमें क्या हो जाएगा। अचानक से आप देखो, आप जब गुस्सा हो जाते हो आपके मुंह एकदम लाल हो जाता है, दांत भींचने लगते हो, पसीना आने लगता है, सांस ज्यादा चलने लगती है, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, आपका हार्ट रेट बढ़ जाता है, इवन आप देखो आपका पीपिल्स डायलेट हो जाते हैं, आपकी जो स्टमक है उसमें भी थोड़ा सा पेन होना चालू हो जाता है, आपको हेडेक भी होना चालू हो जाता है, कई बार आप कुछ सोचना चाहते हो वो सोच भी नहीं सकते। ये सब चीजें क्यों होती है, क्यों, क्योंकि इन सब चीजों के टाइम पे हमारी सिंपैथेटिक सिस्टम, साइंटिफिक रीजन अगर मैं बोलूं तो सिंपैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट हो जाती है और उसकी वजह से जो इम्पोर्टेंट ऑर्गन है उसको ही सिर्फ ब्लड मिलेगा, बाकी को नहीं मिलेगा, तो उसकी वजह से ये सब चेंजेस आते हैं। तो हमें जो सीखना होगा वो ये सीखना होगा कि हम अपनी पैरासिम्पेथेटिक सिस्टम को कैसे एक्टिवेट करें, और प्रशांत आपको सिखाएगा पैरासिम्पेथेटिक एक्टिवेशन। सो होता ये है जब भी ये चेंजेस बॉडी में आते हैं तब हम अपने एंगर को एक्सप्रेस भी करते हैं, और हम उस टाइम पे जो चीज यूज करते हैं ना उससे बहुत प्रॉब्लम होता है। हम अपनी इनअप्रोप्रिएट वे में जब उसको एक्सप्रेस करते हैं, जैसे टंग The most dangerous weapon, words once spoken out of your mouth cannot be taken back. तो बहुत ज्यादा जरूरत है हमें ध्यान रखने की कि हम जो कुछ भी बोलते हैं
वो ध्यान से बोले, थिंक ट्वाइस बिफोर यू स्पीक, दैट इज व्हाट वी से। आप किसी को गुस्से में मार देते हो, फिर अफसोस होता है कि मैंने इसको क्यों मारा। हम ये देखते थे कि बच्चों के दिमाग पे बहुत ज्यादा इफेक्ट होता है। एक मूवी का सीन था जिसमें देखा गया था हमने कि बाप बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट था अपने बच्चे पे, स्ट्रिक होने की वजह से तुझे ये कॉम्पिटिशन जीतनी है, ऐसा करके उसके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर दे रहा था। बच्चा उस प्रेशर से थक गया था, कुछ छोटा सा माइनर एक्सीडेंट हुआ और फिर बच्चा रेस में पार्ट नहीं ले सकता। तो उस टाइम पे जो फादर का रोल सुनील शेट्टी कर रहे थे, उन्होंने बहुत जोर से बच्चे को स्लैप कर दिया और बच्चा रोने लगा। वो रो के जब ऊपर चला जाता है तब वो बच्चा हंसने लगता है और कहता है, अब हिटलर को पता चलेगा कि मैं रेस नहीं दौड़ पाऊंगा, उसका ईगो हट हो जाएगा और मुझे मजा आया। सी द इफेक्ट ऑन चाइल्ड। जो फादर ने एंगर एक्सप्रेस किया मार के, वो फादर ये भी कर सकता था कि उससे बोल सकता कि बेटा तेरी कोई गलती नहीं थी, कोई बात नहीं, हम नेक्स्ट रेस में दौड़ेंगे, बट उसने गुस्से से बच्चे को मार दिया और बच्चे का रिएक्शन देखो। तो ये बहुत प्रॉब्लमेटिक होता है। हम जब गुस्सा हो जाते हैं तब ये होता है कि हम अपना वॉइस बहुत ज्यादा बढ़ा देते हैं, हम चिल्लाना चालू हो जाते हैं, एकदम शाउट करना चालू हो जाते हैं। यहाँ पे मुझे हमारे बाफना सर एडोलेसेंट के एक्सपर्ट है, वो बहुत याद आते हैं। वो हमेशा कहते थे, इफ यू आर राइट देन यू शुड नॉट रेज योर वॉइस, एंड इफ यू आर रॉन्ग यू डोंट हैव अ राइट टू रेज योर वॉइस। मतलब अगर आप सही हो तो भी आपको गुस्सा करने की जरूरत नहीं है, चिल्लाने की जरूरत नहीं, और अगर आप रॉन्ग हो तो आपसे ये गलत आप है, तो आपको अपनी मिस्टेक एक्सेप्ट करनी चाहिए और नहीं कि आपको अपना वॉइस बढ़ाना चाहिए। फिजिकल पनिशमेंट देना या कोई चीजें तोड़ना, डोर बंद कर देना, ये सब चीजों से भी प्रॉब्लम होता है। एक और प्रॉब्लम जो हो जाता है वो इंटरनलाइजेशन ऑफ द एंगर से होता है। मतलब जब हम अपने एंगर को अंदर रख देते हैं तो एक वॉल्केनो बढ़ना चालू हो जाता है, और फिर क्या होता है, इसका गुस्सा उसके ऊपर, हमें प्रॉब्लम किसी और से था और हम किसी और के ऊपर वो गुस्सा निकालते हैं, तो वो भी नहीं होना चाहिए। और कई बार गुस्से से ये भी हो जाता है कि हम अपने रिलेशनशिप से दूर हो जाते हैं। अगेन आई से कि जब गुस्सा आता है तो वो टेम्पररी चीज पे होना चाहिए, नहीं कि इंसान के ऊपर। इंसान मतलब आज मुझे अपने बेटे पे गुस्सा आ गया, उसका मतलब मैं लाइफ टाइम उससे बात नहीं करूंगा, उससे कोई रिलेशन नहीं रखूंगा, इसका कोई मतलब नहीं। उस चीज पे, जिस चीज से गुस्सा आया था उसका अगर हम डिस्कशन करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। अगेन आई रिमेम्बर डॉक्टर स्वाति भावे मैम जो हमेशा से ये कहती थी, एरिस्टोटल के जो 5 प्रिंसिपल्स थे वो 5 राइट्स इन एंगर। तो 5 राइट्स इन एंगर मतलब क्या होते हैं, एंगर हमेशा से हार्मफुल ऐसा नहीं है, परंतु अगर हमने राइट पर्सन के ऊपर, मुझे मेरे बेटे पे गुस्सा था, उसने गलती की, तो मुझे उसके ऊपर ही गुस्सा करना है, ये नहीं कि मैं अपनी बीवी को बोलूं कि तूने बेटे को कुछ भी सिखाया नहीं। हमें सिर्फ राइट पर्सन के ऊपर, अगेन गुस्सा राइट डिग्री में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि उसने थोड़ी सी मिस्टेक की और हमने बहुत ज्यादा डांट दिया तो फिर क्या होगा कि वो झूठ बोलना चालू करेगा, वो छुपाना चालू करेगा। राइट डिग्री में अगर गुस्सा करेंगे तो ठीक है, हम राइट टाइम पे करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या होता है कि बच्चे ने एक टाइम गलती कर दी तो उस टाइम पे हमने उसके ऊपर राइट डिग्री में गुस्सा कर दिया, बट होता क्या है, हर बार हम उसको याद दिलाते हैं, तूने पिछली बार ये किया था, पिछली बार को भूल जाओ, अभी का जो है उसको याद रखो और राइट टाइम पे हम करो और राइट पर्पस, हमें जो सॉल्व करना है उस सॉल्व करने के लिए हमें ये करना चाहिए, एंड अगेन इन अ राइट वे। कोई भी जैसे 3 प्रिंसिपल हमेशा याद रखो, नेवर टू हार्म योरसेल्फ, नेवर टू हार्म अदर्स, नेवर टू हार्म एनी प्रॉपर्टीज। इस वे में अगर गुस्से को हमने एक्सप्रेस किया तो वो गुस्सा प्रॉब्लमेटिक नहीं रहेगा। जितने भी यहाँ पे पुराने लोग हैं वो देखेंगे कि जो ये एड मैं दिखाने वाला हूं, जब हम अपना गुस्सा एक्सप्रेस करते हैं ना तो उसमें नॉर्मली जो वर्ड्स होते हैं ना वो सिर्फ 7% होते हैं, लेकिन 38% इज योर टोन मॉड्यूलेशन, जिस तरह से आप बोलते हो वो इंपॉर्टेंट होता है, और उसके साथ साथ 55% बॉडी मूवमेंट्स वो इंपॉर्टेंट होती है। आप ये एड देखो, जिन्होंने पुराने जमाने में 5% की एड देखी होगी, क्या शादी हो तुमसे, कहे नहीं, अब ये शादी हो तुमसे, कहे नहीं, ये लड़की जिस तरह से शादी और तुमसे कभी नहीं जिस तरह से बोल रही थी, उससे सामने वाले को पता चल ही जाएगा कि ये एकदम गुस्से में, लेकिन अगर उसका टोन और बॉडी मूवमेंट कुछ ऐसी हो और तुमसे कभी नहीं, तो किसी को लगेगा ही नहीं कि ये गुस्सा था। तो ये चीज बहुत जरूरी है कि हम अपने गुस्से को चैनलाइज अच्छे से करें, एक्सप्रेस अच्छे से करें। मैं एक एग्जाम्पल देना चाहूंगा कि आप देखते हैं कि आपका बेटा नीचे क्रिकेट खेल रहा, क्रिकेट खेलते वक्त बच्चों के बीच में झगड़ा हो गया, झगड़ा होने की वजह से जो आपके बच्चे का फ्रेंड था उसके पापा ने आके
आपके बच्चे को मार दिया, उसने गुस्से में मार दिया। अब तीन पॉसिबिलिटी होती है, एक आप एग्रेशन में आ जाते हो, एग्रेसिव कम्युनिकेशन करते हो, आप जाके उसके बच्चे को मार देते हो या उसके पापा के साथ झगड़ा करना चालू कर देते हो। तो इससे क्या होगा कि जो भी एग्रेशन बढ़ेगा उससे आप अपने रिलेशन खराब करोगे। दूसरा क्या हो सकता है, पैसिव वे, अच्छा उसने मारा कोई बात नहीं, वो तो मेरे बेटे की गलती होगी शायद, इसलिए मारा होगा, ऐसा करके हम बैठ जाएंगे तो हमारे बच्चे के साथ रिलेशन में प्रॉब्लम आ जाएगा कि उसको ये लगेगा कि मेरे पापा मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे, बिल्कुल पैसिव है, कुछ भी एक्शन नहीं लिया, तो वो भी नहीं करना चाहिए। देन व्हाट इज द बेस्ट वे ऑफ कम्युनिकेटिंग योर एंगर, इट इज अ असर्टिव वे। असर्टिव वे मतलब आप अपने बेटे से बात करोगे, अच्छा बेटा क्या हुआ था, किस बात पे झगड़ा हुआ था, क्यों ऐसा हुआ कि उन्होंने तुम्हें आके मारा, तुमने कुछ किया था कि नहीं। अगर उससे बात करके लगा कि कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप जिस पेरेंट ने उससे झगड़ा किया था या मारा था उससे जाके बात करेंगे, उसको समझाएंगे कि बच्चों के जो झगड़े होते हैं वो छोटी छोटी चीजों पे होते हैं, तो कुछ भी फिजिकल पनिशमेंट देने से अच्छा है कि हम उनसे बात करें। अगर हम उनसे बात कर लेते हैं तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और फिर ये होगा कि वो बच्चे वापस जाके क्रिकेट खेलना शुरू कर देंगे। तो असर्टिव वे में अगर हमने कम्युनिकेट करना चालू कर दिया तो वो बहुत अच्छा रहेगा। सो इनिशियल 20-25 मिनट्स में मैंने आपको सिर्फ यही बताया कि एंगर क्या होता है, लेकिन एंगर मैनेजमेंट कैसे करना है उसकी ABCD जो मैं सीखा हूं वो मैं आप सबसे आज शेयर करूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको एक्सेप्ट करना है कि यस एंगर इज अ नॉर्मल इमोशन, मतलब मुझे गुस्सा आता है वो नॉर्मल इमोशन है। मतलब मैं अभी भी याद करता हूं कि जैसे मैंने बोला था कि एंग्री यंग मैन, तो मेरे साथ मेरा बेटा मुझे कहता है पापा आप इस टाइम पे मेरे पे गुस्सा हो गए थे, वो बड़ा है तो उस पे बहुत बार मैं गुस्सा हुआ था, बट देन बेटी के ऊपर सिर्फ एक बार ही गुस्सा हुआ था। तो जब भी मैं गुस्सा होने वाला होता ना उस टाइम पे मुझे बोलता है पापा आप उस टाइम पे मेरे पे गुस्सा हुए थे, तो मुझे याद आ जाता है कि उसके जो रिएक्शन थे उस टाइम पे वो बहुत ऐसे थे कि मुझे गुस्सा नहीं करना चाहिए। तो एवरीबडी जिनको भी गुस्सा आता है, अगर आप चाहते हैं कि आप कंट्रोल करें तो सबसे पहला एक्सेप्ट करो कि आपको गुस्सा आता था। आप एक एंगर डायरी बना सकते हैं, आज मुझे इस बात पे गुस्सा आया था, क्यों गुस्सा आया था वो लिखना बहुत जरूरी है। जब हम ये लिखते हैं तो उससे हम कैसे बच सकते हैं वो भी हमें पता चलेगा। सेकंड, हमें अवेयर होना है अपने ट्रिगर से कि कौन से ट्रिगर्स होते हैं जिन ट्रिगर्स की वजह से मुझे गुस्सा आता था। मुझे कुछ भी चीज से जो गुस्सा आ रहा है उसके अगर ट्रिगर्स मैंने लिख के रखे हैं, उस डायरी में मैंने लिख के रखे हैं, तो मुझे पता चल जाएगा कि अच्छा मैं अगर क्लास में जाऊंगा और बच्चे वहां पे अच्छे से ध्यान नहीं देंगे, बातें करते रहेंगे, चिल्लाते रहेंगे तो मुझे गुस्सा आएगा। अगर मैं बाहर जा रहा हूं कहीं ट्रैफिक में फंस जाने वाला हूं तो मुझे गुस्सा आने वाला है, तो मैं कुछ टाइम चेंज कर सकता हूं। तो हम अपने सारे ट्रिगर का एक लिस्ट भी बना सकते हैं। कैसे हो सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, हम सबको पता होता है कि जब गुस्सा आ रहा है तब हमारे बॉडी में क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं। सो एवरीबडी मस्ट बी अवेयर ऑफ चेंजेस अकरिंग इन योर बॉडी। जैसे मैंने बोला था ना कि आपके हार्ट रेट बढ़ना चालू हो जाते हैं, सांस बढ़ना चालू हो जाती है, आपकी आंखें लाल हो जाती है, पसीना आना चालू हो जाता है, आपको जो भी बॉडी में चेंजेस आ रहे हैं उसको आप लिख के रख सकते हैं कि हाँ मुझे ऐसा जब गुस्सा होता है तो ऐसा होता है, और फिर हम उसको मैनेज कर सकते हैं। अब काम डाउन, ये काम डाउन करने की जो मेथड है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। एक सिंपल पेरेंटिंग प्रिंसिपल है कि अगर आपको बच्चे के ऊपर गुस्सा आ रहा है तो बच्चे की जितनी एज है, से फॉर एग्जांपल योर चाइल्ड इज 10 ईयर ओल्ड, देन टेक 10 मिनट्स ब्रेक, टाइम आउट बोलते हैं इसको। अगर बच्चे की एज 15 साल है तो 15 मिनट का ब्रेक लो। अब उस 15 मिनट के ब्रेक में आपको अपने आप को काम डाउन करना है। अब वो जो काम डाउन करना है उसकी अलग अलग मेथड्स होती है, मैंने बोला वैसे कि सबको पता होती है, बट देन इफ यू डोंट प्रैक्टिस इट तो फिर उससे प्रॉब्लम हो सकता है। तो आज जितने भी लोग हैं वो सारी मेथड्स को एक बार ट्राई करेंगे। जैसे आपको गुस्सा जिस आदमी पे आया था, मतलब वो आपका बेटा था, बेटी थी, पड़ोसी था, माता पिता थे, फ्रेंड्स थे, कोई भी था, उस टाइम पे आपको सोचना है इज द पर्सन मोर इम्पोर्टेंट और योर एंगर इज मोर इम्पोर्टेंट। इफ द पर्सन इज मोर इम्पोर्टेंट ट्राई टू कंट्रोल योर एंगर बाय कामिंग डाउन। अब ये कामिंग डाउन टेक्निक जो होती है ना वो बहुत इजीली मैं बोल रहा हूँ पर इतना इजी नहीं होता। जब गुस्सा आता है तब हम बोल ही देते हैं, हम मार ही लेते हैं, हम तोड़फोड़ कर ही लेते हैं, सब हो ही जाता है। पर अगर हम उस टाइम पे सिंपल ब्रीदिंग करते हैं, ब्रीदिंग मतलब आप ऐसे सोचो कि आपके हाथ में कोई रोज का बुके है और आप उसको स्मेल कर रहे हो,
तो जब हम स्मेल करते हैं तो उस स्मेल करते वक्त हमारे एक्चुअली जो बॉडी में फीलिंग आती है वो अच्छी आती है, और उसको हम ज्यादा स्मेल करने की ट्राई करेंगे। मतलब इनहेल जब करते हैं तो एटलीस्ट 3-4 सेकेंड के लिए हम इनहेल करते हैं, देन वी एंजॉय द फ्रेग्रेंस। हमारे जो अंदर फ्रेग्रेंस गई रोज की, उस रोज की फ्रेग्रेंस को एंजॉय करने के लिए प्लेटू फेज में हम थोड़ी देर के लिए रहेंगे एंड उसको हम एंजॉय करेंगे, और फिर जब हम एक्सहेल करेंगे तब हम जैसे कोई कैंडल ब्लो कर रहे हैं ना, इस तरह से ब्लो करेंगे। मतलब जब आप ऐसे डीप इनहेलेशन करते हो, स्टेडी रहते हो, ब्लो करते हो, तो उस टाइम पे आपका दो चीजें होती है। एक एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन बॉडी में जाता है, ये एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन जो बॉडी में जा रहा है वो हमारी पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम को एक्टिवेट करेगा। हमारी पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट होगी तो जो स्ट्रेस हॉर्मोन है उसका एंटागोनिज्म होना चालू हो जाएगा। और सेकेंड जो साइंस के अलावा भी है कि आप जब डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज पे अपना फोकस डालते हैं तो उस टाइम पे आप एक्चुअली डाइवर्ट हो जाते हैं। मैंने बोला ना टाइम आउट, हम 15 मिनट के लिए ये करने वाले, जब हम 15 साल के बच्चे के साथ गुस्सा हुए हैं तो हम 15 मिनट के लिए कामिंग डाउन करने वाले, तो हमारा पूरा डाइवर्शन हो जाएगा उस चीज से। और कई बार ये भी बोला जाता है कि आप रिवर्स काउंटिंग 1-100 कर सकते हैं, मतलब 100, 99, 98, 97 ऐसे। उससे फायदा क्या होगा कि वो उसमें थोड़ा एफर्ट ज्यादा जाएगा आपका और थोड़ा दिमाग और काम हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, जैसे अभी मैंने कैंडल ब्लो करने के लिए या रोज इनहेल करने के लिए बोला, उसके साथ साथ हम जो कर सकते हैं डीप ब्रीदिंग में वो होता है प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन। ये एक बहुत सिंपल टेक्निक है। इस सिंपल टेक्निक में आपकी पूरी बॉडी को आपको रिलैक्स करना। अब पूरी बॉडी को रिलैक्स करना है मतलब, जैसे इसमें 1-10 मैंने ऑलरेडी दिए हुए हैं, आपको जब भी गुस्सा आया है तब आपको करना क्या है, आपको किसी ऐसी जगह पे चले जाना है जिस जगह पे आप शांति से बैठ सकते हैं। जैसे अगर अभी आप बैठे हुए हैं तो आप एक चेयर में बैठ सकते हैं और आपके पैर ग्राउंड को टच हो, इस तरह से बैठ। फिर हम सारे मसल्स की एक्सरसाइज करेंगे जिससे मसल सारे रिलैक्स होंगे, हमको थोड़ा सा अच्छा फील होगा। सबसे पहला जो होता है वो फोरहेड, तो हम फोरहेड को स्क्वीज करेंगे, जैसे हमें गुस्सा आ रहा है तो स्क्वीज करते हैं और इसको होल्ड फॉर 10 सेकेंड्स, एंड देन रिलैक्स फॉर 10 सेकेंड्स। सेकेंड हमारी आईज होती है, तो आप जब ये सोचो कि आप जब बर्थडे पे केक ब्लो करने वाले होते हैं, कैंडल ब्लो करते, तो उस टाइम पे आंख बंद करके विश लेते हैं, तो 10 सेकेंड के लिए आंखों को टाइटली बंद करेंगे और कुछ विश करेंगे हम, एंड देन आफ्टर 10 सेकेंड्स हम आंखों को 10 सेकेंड्स के लिए रिलैक्स करेंगे। चिक्स, जो हमारे चिक्स है, तो उस चिक्स की एक्सरसाइज के लिए हमें ये करना होगा कि आप सोचो कि आपने कुछ खाया है जो मुंह में पूरा भरा हुआ है, और 10 सेकेंड के लिए चिक्स को एकदम रखेंगे, फिर उसको रिलैक्स करें। जब मुंह में कुछ भरा हुआ होता है तो उसको जब हम बाइट करने की कोशिश करते हैं पर वो हार्ड चीज होती है, तो हमें हार्ड च्यू करना पड़ता है, तो च्यू करने के लिए माउथ की एक्सरसाइज हो जाएगी। फिर जो हमारे शोल्डर्स हैं उसको हम टच करेंगे ऐसे टाइट एकदम ऊपर, 10 सेकेंड के लिए होल्ड करेंगे और नीचे रखेंगे। जो हमारे आर्म्स होंगे उस आर्म को जिस तरह से भी हमें स्ट्रेच करना है एकदम पूरा आगे लेके, और फिर 10 सेकेंड के लिए उसको स्ट्रेच करके पकड़ के रखना है, रिलैक्स करना। जो लोअर बैक है उसको स्ट्रेच करने के लिए आप जितना लंबा हो सकते हैं, मतलब लंबा ऐसे होंगे तो हम लंबे हो जाएंगे, तो ऐसे लोअर बैक की एक्सरसाइज हम करेंगे, 10 सेकेंड के लिए उसको होल्ड करेंगे। जो पैर है, अगेन पैर को हम एकदम आगे स्ट्रेट कर देंगे, होल्ड रखेंगे 10 सेकेंड के लिए। जो लेग्स है हमारे, फीट है, उसको हम ग्राउंड पे 10 सेकेंड के लिए जोर से दबाएंगे, जोर से दबा के रखेंगे जिससे वहां पे हमारे जो काफ मसल है वो एक्टिवेट होंगे, और फिर उसको छोड़ देंगे। और लास्ट जो है वो हमारे टोज हैं, तो टोज मतलब आप कुछ रेट में टो से कुछ लिखने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे करके उसको टाइटली स्क्वीज करेंगे एंड देन छोड़ देंगे। ये जो डीप ब्रीदिंग या प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन की जो टेक्निक है, ये दोनों टेक्निक से आपके माइंड में ऑक्सीजनेशन तो बढ़ता ही है पर माइंड थोड़ा डाइवर्ट होता है और आपको कुछ अच्छा लगता है। एक्सरसाइज ऐसा देखा गया है कि जब भी आप कोई एक्सरसाइज करते हैं तो इससे आपके बॉडी में एंडोर्फिन हार्मोन सीक्रेट होता है, जिसको हम हैप्पी हार्मोन भी बोलते हैं। इसकी वजह से हमारे बॉडी में जो ऑलरेडी स्ट्रेस हार्मोन सीक्रेट हुए हैं वो एंटागोनिस्ट होना चालू हो जाते हैं और अच्छा लगता है।
एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक्सरसाइज इज रिहर्सल ऑफ योर एंगर. आपको अपने एंगर का रिहर्सल भी करना है कि जब मुझे गुस्सा आता है तब मैं क्या करता था. आपने जैसे एंगर डायरी मैंने बोला था ना लिख के रखा था, तो लिखने से फायदा ये होगा कि उससे क्या क्या प्रॉब्लम हुए थे वो भी आपने लिखे थे. आप उसमें लिखोगे एंगर मुझे कब कब आता है, बी बिहेवियर क्या था मेरा, एंड सी कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए थे. आपके रिलेशन खराब हुए, आपने कोई चीज तोड़ दी, तो ये सब चीजें अगर आप लिख के रखेंगे और फिर उसका एक्सरसाइज करेंगे, रिहर्सल करेंगे, तो फिर वो ज्यादा अच्छे से हो पाएगा. हम ये देखते हैं कि जब भी हम कोई रिएक्शन देते हैं ना, तो हम वो सोचे बिना ही दे देते हैं. मतलब अगर किसी ने कुछ गंदा बोला, हमने तुरंत सामने जवाब दिया, तो रिएक्शन होता है. उसकी जगह पे हमें रिस्पॉन्स देना होता है. हम जब रिस्पॉन्स देते हैं तो हमारा ब्रेन सोच के करता है, तो ज्यादा अच्छे से होता है. इसके साथ साथ बच्चों को और हम सबको अपना बुलेटिन बोर्ड एक बनाना चाहिए. बुलेटिन बोर्ड मतलब मैं अपनी फीलिंग लिख के रखता हूँ, एक पेपर पे लिखता हूँ, जिससे वो बोलते हैं ना कि एक बार यहां से निकाल देते हैं ना, वो यहां से निकल गया मतलब पेपर पे आ गया तो खत्म. काफी बच्चे ऐसे होते हैं जिनको ये सिखाया जाता है कि आप अपने एंगर को अगर कंट्रोल करना चाहते हैं तो बुलेटिन बोर्ड की जगह पेपर पे वो चीज लिख के रखो, लिख के रखो, फिर उसको फोल्ड करो, एकदम मरोड़ दो और फेंक दो. कोई बोलता है तोड़ दो, फाड़ दो, मतलब उस सबसे जिस चीज पे गुस्सा आया था वो निकल जाएगा. इवन मैंने ये देखा था कि मुंबई में काला घोड़ा जो एरिया है या बैंगलोर में एक कैफे है, वहां पे लोग ऑफिशियली ऐसा होता है कि वहां पे अपना एंगर निकालने के लिए पे करते हैं और वो अपना एंगर वहां पे निकाल देते हैं. ये जो पेपर पे हमने लिखा है ना, उसका इंपॉर्टेंट ये है कि हम लिख के निकाल तो देते हैं पर फिर उसको कभी प्रिजर्व नहीं करना है. जो एंगर चीज वाली पेपर है ना, उसको कभी प्रिजर्व नहीं करना है, क्योंकि अगर आप वापिस वही पढ़ते हो तो आपको वापिस गुस्सा आता है. इसलिए हमें वो याद नहीं रखना है कि बैड एक्सपीरियंस क्या था, वो लिख के फाड़ देना है. और इम्पोर्टेंट चीज ये है कि जब भी गुस्सा आता है, जैसे टाइम आउट मैंने बोला था, वैसे सबका एक एंगर फ्री जोन होना चाहिए. मैं तो सारे टीचर्स को भी स्कूल में ये बोलता हूँ कि हम स्कूल में जब भी बच्चों को गुस्सा आता है, जब बच्चे अंदर अंदर फाइट करते हैं, तो उनको बोलना चाहिए कि यू गो टू नो एंगर जोन. जैसे हम बोलते हैं ना नो स्मोकिंग जोन, नो ड्रिंकिंग जोन, वैसे ही नो एंगर जोन होना चाहिए कि जहां पे आप सारी चीजें मतलब अपना पूरा एंगर छोड़ के वहां पे आओगे. यहाँ पे मुझे एक स्टोरी याद आती है कि एक आदमी जो बाहर काम करता था, वो हमेशा जब भी घर आता था ना, तो उस टाइम पे अपने कपड़े बाहर निकाल के आता था और उसके साथ साथ वो सिर्फ दिमाग से ऐसे क्लिक करके उस कपड़े के साथ रख देता था और बोलता था कि मेरे साथ दिन में जो कुछ भी खराब हुआ है वो सब मैं बाहर निकाल के आ रहा हूँ, मैं अपने घर में लेके नहीं आ रहा हूँ, क्योंकि ये मेरा नो एंगर जोन है. तो हमें हमेशा से ये ध्यान रखना है कि हम जब भी गुस्सा होते हैं तो टाइम आउट लेते हैं, वॉक अवे करते हैं और एंगर फ्री जोन में चले जाते हैं. उस टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हम पॉजिटिव सेल्फ टॉक करें. अपने साथ जब हम ज्यादा बात करते हैं तो उस टाइम पे हमें पता चलता है कि क्या रीजन था जिसकी वजह से मुझे गुस्सा आ रहा था, क्यों मुझे गुस्सा आ रहा था, क्या ये गुस्सा आया था वो सही था, क्या मैं गलत था या सामने वाला गलत था, तो मैं उसको कैसे करेक्ट कर सकता हूँ. ये सब चीजें अगर हम करेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है. वन मोर इम्पोर्टेंट थिंग टू कंट्रोल एंगर इज अ हैप्पीनेस जार. हैप्पीनेस जार मतलब हम सबके साथ दुनिया में 365 डेज सबके पास सेम होते हैं, स्टार्टिंग विद द 1st January टू 31st December. और रोज हम ऐसा कर सकते हैं कि वो हैप्पीनेस जार में रोज मेरे साथ अच्छा क्या हुआ. जैसे आज मुझे कॉम्पिटिशन में फर्स्ट प्राइज मिला, आज मैंने मेहनत की उससे ज्यादा मुझे पैसे मिले, आज मेरे बेटे का ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ, आज मैंने एक्सरसाइज की जिससे मुझे अच्छा लगा, आज मैंने किसी को हेल्प किया. तो ये जो भी हैप्पी मोमेंट्स हैं वो सारी मोमेंट्स हमारी अपनी और साथ में हमें दूसरों ने जो हैप्पीनेस दी है, जैसे आज मेरे पड़ोसी ने मुझे जो अच्छा खाना खिलाया उससे अच्छा लगा मुझे कि उसने मुझे अच्छा खाना खिलाया था, आज मैं उसकी कार नई कार में राइड के लिए गया, आज मुझे जरूरत थी तो उसने मुझे पैसे दिए. ये सब हैप्पीनेस जार में जब हम डालते हैं तो वो जार धीरे धीरे बढ़ने लगता है. और ये जार को हम यूज कब करेंगे, जब आप लो फील कर रहे हैं, आपको अच्छा नहीं लग रहा है और आपको गुस्सा आ रहा है. आप सिर्फ एक चीज निकालो उस जार में से और वो हैप्पी मैसेज पढ़ो. वो हैप्पी मैसेज पढ़ने से भी आपको अच्छा लगेगा और आपका एंगर कंट्रोल हो सकता है. यहाँ पे एक और वीडियो मैं शेयर करूंगा जिसमें ये फादर ने अपने बच्चे के साथ एंगर कंट्रोल करने के लिए क्या करना चाहिए वो बताया था. ये जो बच्चा है उसको बहुत ज्यादा गुस्सा आता था, तो वो छोटी छोटी चीजों पे गुस्सा हो जाता था,
एंड उसके फादर ने जो उसे सिंपल टिप दी वो हम इस वीडियो में देखेंगे। Hey son, got something for you. Hey, you don't want to be angry all the time, do you? All right, come on, I want to show you something. So whenever you start to feel angry, whenever you lose your temper, what I want you to do is I want you to take a nail and I want you to hammer it into that fence over there. So the father ne bola ki jab bhi gussa aata hai tab kuch nahi karna hai, ye nail hammer lo, nail lo aur yahan pe ye ek keel thok do. As you see in the video, ye bachche ko bahut gussa aa raha tha, isliye usne ek nail nikala, hammer se lagaya, dusra, teesra, chautha, wo continue lagaye ja raha hai. Matlab use jab jab gussa aa raha tha वो नेल लगाते जा रहा है। गुस्से आने पर उसने कुछ और नहीं किया, सिर्फ ये नेल लगाने का काम चल रहा है। फ्रेंड के साथ गुस्सा हुआ, अगेन नेल लिया, मतलब पूरे वीक तक उसने ये करना चालू रखा। सडनली वन डे उसे गुस्सा नहीं आया, उसने कंट्रोल किया, उसके ऊपर गुस्सा नहीं आया था, तो आज उसने वो नेल हैमर से वहां पे नहीं लगाया। Hey, Dad. And he went to his dad. I haven't put a nail for a week. मुझे एक वीक से गुस्सा नहीं आया, तो मैं कोई नेल लगाया नहीं। You did really well. Now, and father appreciates the son. I want you to remove all these nails. और वो कहता है बच्चे को कि एक एक करके सारे नेल निकाल दो यहाँ से, तुम्हें गुस्सा नहीं आया तो आप ये नेल्स निकाल दो। और बच्चे ने धीरे धीरे सारे नेल्स निकाल दिए। Good job, son. Now, look at all the holes in this fence. It's never going to be the same. When you say things out of anger, it leaves scars like these holes. Words are so powerful, they can create or destroy worlds. So the important thing the father said was ki aapne wo nail to nikal diya par jo scar raha wo rehne wala hai. So hamesha yaad rakho ki jab bhi hum gusse mein kabhi bhi kuch bhi karte hain to wo hame to nuksan karta hi hai par samne wale ko bhi nuksan karta hi hai. Again, anger is like होल्डिंग अ कोल इन योर हैंड, बर्न्ड कोल, आपके हाथ में जलता हुआ कोयला है, उसको अगर आपने पकड़ा हुआ है, आप किसी के ऊपर वो फेंक रहे हैं तो आपके हाथ भी जलेगा, सामने वाले को भी डेंजर होगा। तो ये दोनों चीजें नहीं होनी चाहिए। अगर हम चाहते हैं कि हमें गुस्सा कम आए या हम उसके ऊपर कंट्रोल करें, तो उसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हमें ये सीखना कि डू इम्पोर्टेंट जॉब्स नाउ बिफोर दे बिकम अर्जेंट। हमें जो हमारा ट्राइंगल मतलब एक बॉक्स होता है जिसमें हम बोलते हैं कि अर्जेंट एंड इंपॉर्टेंट थिंग्स जो होती हैं उसको हम डिले करते हैं, कुछ ना कुछ डिस्ट्रेक्शन आता रहता है और फिर जब हम डेडलाइन फॉलो नहीं कर सकते तो हमें गुस्सा आता है। तो वो अगर हम करना सीख जाएंगे तो हम गुस्से पे कंट्रोल कर पाएंगे। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज लर्न टू से नो। हम गुस्सा इसलिए भी कई बार होते हैं कि हम मना नहीं कर सकते, कल मेरी एग्जाम है पर आज सब फ्रेंड्स पार्टी कर रहे हैं तो मुझे पार्टी में जाना ही नहीं, पर मैं पार्टी में जाता हूं तो फिर ये हो जाता है कि मेरी एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे से नहीं हुई, मार्क्स कम आए, पेरेंट्स डिससैटिस्फाइड हुए और मुझे गुस्सा आ गया। तो अगर मैंने मना कर दिया होता, पोलाइटली रिफ्यूज कर दिया होता कि नहीं कल मेरी एग्जाम है, मैं एग्जाम खत्म होने के बाद तुम्हारे साथ आऊंगा, तो हो सकता है कि ये गुस्सा हम रोक सकते। इम्पॉर्टेंट थिंग फॉर पेरेंट्स ये भी होती है कि हम अपनी जो जॉब चूज करते हैं वो जॉब कई बार सिर्फ ऐसी होती है कि जो हम मैकेनिकली करते हैं। अगर हमने अपनी जॉब इस तरह से पसंद की है कि वो जॉब हम उससे प्यार भी करते हैं तो हमें कभी भी अपने जॉब से गुस्सा नहीं आएगा। तो दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। हमेशा अपना जो काम करते हैं ना हम उस जगह पे हमारी डेस्क को एवरी आर 5 मिनट का ब्रेक लेके ऑर्गेनाइज करना बहुत जरूरी है।
Now the same happens with your brain also. कि जब हम बहुत ज्यादा काम कर रहे होते तो 5 मिनट का ब्रेक लेके हमारे ब्रेन में जो चीजें हैं उसको एक डेस्क पे जैसे हम ऑर्गेनाइज सारी चीजें कर रहे थे वैसे उसको ऑर्गेनाइज कर रहे थे. आप सोचो ये जो चीजें है ना, गुस्सा सबको क्यों आता है? क्यों? क्योंकि जो न्यूरॉन्स हमारे होते हैं, जो हमारे न्यूरॉन्स हैं, उसका जो साइनेप्सिस बनता है वो पहले 1000 डेज में बहुत ज्यादा स्ट्रांग बन जाता है. अब वो जो पहले 1000 डेज में जो न्यूरॉन्स बन के साइनेप्सिस बन गए हैं, मतलब जैसे मैंने देखा कि ये चीज गलत हो रही है, कुछ इनजस्टिस हो रहा है, मुझे गुस्सा आ रहा है, तो वो रीवायर मतलब फिर से रीइन्फोर्स होगा कि जब भी मैं देखूंगा मुझे गुस्सा आ जाएगा. तो उसको अगर हमें रीवायर करना है तो उसके लिए हमें ऑर्गेनाइज करना बहुत जरूरी हो जाएगा. एक और इंपॉर्टेंट चीज जो जरूरी है कि हमें ये आना चाहिए, द थिंग विच वी कैन नॉट चेंज वी मस्ट एक्सेप्ट इट, एंड इफ इट कांट एक्सेप्ट द थिंग्स वी Have to change. तो इसके बीच में जो डिफरेंस है, मतलब जो मुझे पता है कि मैं चेंज नहीं कर सकता उसको मैं बदलने चलूंगा. जैसे मैंने बोला ना कि अपने आप को बदलना बहुत ईजी होता है और किसी और को बदलना बहुत मुश्किल होता है. अगर मैं बोलूंगा कि नहीं मैं अपने पेरेंट्स को, मैं अपने सन को, किसी को भी बदल सकता हूं, तो वो नहीं हो सकता. पर हाँ, मैं अपने आप को अगर बदलूंगा तो मुझे देख के वो भी चेंज होंगे. क्योंकि चिल्ड्रंस में हमेशा ये देखा गया था कि ये अपने पेरेंट्स का रोल मॉडलिंग करते हैं. अगर मैं गुस्सा बहुत करता हूं तो मेरा बच्चा भी गुस्सा बहुत करेगा. तो अगर मैं चाहता हूं कि मेरा बच्चा गुस्सा नहीं करे, बी अ गुड रोल मॉडल, चेंज योर सेल्फ, एंड देन आप देखेंगे कि वो सेम चीज आपके बच्चे में भी दिखेगी. मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, किसी भी बात पे झगड़ा होना, मतलब ये बहुत नॉर्मल चीज है, सिबलिंग्स के बीच में झगड़ा होना, पेरेंट चाइल्ड के बीच में झगड़ा होना. बट वो झगड़ा जब भी होता है तब अगर हमारा फॉल्ट है तो से सॉरी टू योर लव्ड वंस. मतलब मैंने ये देखा है कि जब मैं अपनी बेटी को बोलता था ना कि बेटा सॉरी बोलो, तो वो एकदम गुस्सा हो जाती थी, नहीं बोलती थी. बट देन सी हैज सीन कि जब पापा या मम्मी भी सॉरी बोल देते तो मैं क्यों नहीं बोल सकती, तो वो भी सॉरी बोलना चालू करती. नॉर्मली ये जो एडोलेसेंट होते हैं इनमें ये रिवॉर्ड सिस्टम भी एक बहुत ज्यादा होता है कि अगर आपने उनको उनके अच्छे बिहेवियर के लिए रिवॉर्ड दिया तो वो हैबिट चेंज हो सकती है. तो जब हम बच्चा सॉरी बोलता है तो उस टाइम पे उसको थैंक यू भी बोलना चाहिए कि यस बेटा यू हैव डन अ गुड जॉब. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जब भी कोई भी प्रॉब्लम किसी के साथ भी होता है तो उस प्रॉब्लम को, उस आर्ग्यूमेंट को सोने से पहले सॉल्व करके सोना है. वी डोंट वॉन्ट दैट जब आप सोते हैं तो खराब आदत या खराब चीज लेके सोते हैं. यू मस्ट सेटल दैट थिंग. जो भी ग्रजिस थे उस ग्रजिस को वहीं पे खत्म करो, एंड नेक्स्ट डे इज अ न्यू बिगिनिंग, न्यू एरा. उस टाइम पे कोई भी मन में किसी के लिए भी खराब रखे बिना, कोई भी एंगर रखे बिना अगर हम जगते हैं तो बहुत अच्छा हो सकता है. एंड द लास्ट जे इन द अल्फाबेट इज जस्ट स्माइल. सी स्माइल मतलब क्या होता है कि जब आप स्माइल करते हैं ना, इट हैपेंस, हमने ये देखा हुआ है कि हमारा जो ब्रेन है ना उसको रियल स्माइल और फेक स्माइल में पता नहीं चलता. उसको यही लगता है जब हम स्माइल करते हैं then multiple muscles of the face gets activated. और उससे ये होता है कि ब्रेन में सिग्नल जाता है कि ये हैप्पी है. दिमाग से जो हार्मोन सीक्रेट होंगे हैप्पी हार्मोन सीक्रेट होंगे, नहीं के सैड हार्मोन. से फॉर एग्जाम्पल आप कहीं जा रहे थे, कोई एक्सीडेंट हो गया, किसी ने आपकी कार ठोक दी ऐसे, तो आपको गुस्सा आने वाला है. पर उस टाइम पे आप सिर्फ यहाँ पे हाथ रख के ऐसे स्माइल करेंगे उसके सामने, तो उसको भी लगेगा यार मैंने इसकी कार ठोक दी फिर भी ये स्माइल कर रहा है तो मुझे सॉरी बोलना चाहिए. अगर आपने उस टाइम पे झगड़ा करना चालू कर दिया होता तो दोनों को गुस्सा आता, पर आपने सिर्फ स्माइल किया, जस्ट स्माइल, तो उसने सामने से आके सॉरी बोला और ये भी बोला कि सॉरी सर मैंने आपकी कार ठोक दी, आपका जो कुछ भी नुकसान हुआ है वो मैं भर दूंगा, मैं पैसे दे दूंगा, आप इंश्योरेंस अगर है तो उसमें दे दो, नहीं तो मैं इसको दे दूंगा. तो अगर आपने स्माइल की तो उसकी वजह से ये फायदा हो सका. अगर आपने स्माइल की जगह पे एंगर दिखाया होता, आपने अलग इमोशन दिखाया होता, तो आपको और ज्यादा प्रॉब्लम हो सकता था. सो थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग, एंड आई थिंक मैं अपने टॉक को जस्टिफाई कर पाया हूँ. एनी क्वेश्चंस अगर कुछ है तो हम लेंगे, एंड आई एम हैप्पी दैट सो मेनी पीपल आर देयर टिल द एंड ऑफ माई टॉक. सो थैंक यू सो मच. Dr. Kariya, that was really, really an excellent session, because I think we all as parents face this issue. Rather, I would say this was not only helpful for the
parents and the teachers, but we could even inculcate in our own lives, you know, I mean, to be a better, I would say, non-angry human being, because that is going to change lives like anything, if only the anger was to vanish, or rather if we knew how to control our anger. So with this, you know, can we have this forum open for the question answer session? Yes, sir. Yes. So I have first question, which has come to me in the chat box. Do these techniques work with all age groups? And will this work on boredom related anger in present situation, not going out, not being able to do things which were being done normally before? So does this technique work in those kind of angers also? Yes, Asha ma'am, actually hota kya hai? Jab hum practice nahi karte na, tab hume ye hota hai ki ye work karega ki nahi. But it's been said, agar आपने प्रैक्टिस की ऐसी, आज मुझे, मैंने बोला वैसे, मैं जा रहा था ट्रैफिक में, किसी ने मेरी कार ठोक दी, मैंने उसके ऊपर गुस्सा कर दिया, उसकी जगह पे मैंने सिर्फ स्माइल किया, कोई भी एक टेक्निक यूज की, इट मे फेल फर्स्ट टाइम, इट मे फेल सेकेंड टाइम ऑल्सो, बट देन यू प्रैक्टिस इट रेगुलरली, तो उससे फायदा हो सकता है. एंड सेकेंड, बच्चे जो अभी कोविड के टाइम में जो डेंजर मतलब फील कर रहे हैं, उनको उसकी वजह से जो बोर्डम हो रहा है और एंगर आ रहा है, उस बोर्डम को दूर करने के लिए एक जादू की जप्पी का प्रिंसिपल है. आई मीन दोज पेरेंट्स हु आर देयर, यू मस्ट रीड द बुक बाय गैरी चैपमैन, द नेम इज 5 लव लैंग्वेजेस. सी, होता क्या है, जब हमें गुस्सा आ रहा है, बोर्डम की वजह से गुस्सा आ रहा है, तो उस टाइम पे हमें अपने बच्चे को एक लव लैंग्वेज देनी है. से फॉर एग्जाम्पल, आई हैव अ हैबिट दैट मैं सुबह उठता हूँ ना, तो सुबह मॉर्निंग एक्सरसाइज से आने के बाद आई हग माई चाइल्ड, मैं दोनों बच्चों को सुबह हग करता हूँ, मतलब उस टाइम पे सिर्फ हाथ ऐसे रखता हूँ उनके सिर पे एंड उनको उठाता हूँ. ऐसा नहीं कि दूर से चिल्लाता हूँ, चल बेटा उठ जा उठ जा उठ जा, ऐसा नहीं, उनके साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड करता हूँ. दैट 15 मिनट्स टाइम इज व्हाट चिल्ड्रन रिक्वायर. उस टाइम पे उनको कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो वो आपके साथ शेयर कर पाएंगे. सेकेंड, जब बोर्डम उनको बहुत ज्यादा हो रही है, तो ये जो टचिंग टाइम था वो एक लव लैंग्वेज तो हो ही गई, बट देन सेकेंड जो इंपॉर्टेंट थिंग बोर्डम के साथ आपको करनी है, वो बच्चों को कोई ना कोई फिजिकल एक्टिविटी देनी है. पेरेंट्स, आप ये देखो, बच्चे आज के बहुत स्मार्ट है, मतलब माय सन गिव्स मी अ प्लैंक चैलेंज, चलो पापा हम प्लैंक चैलेंज करते हैं, चलो पापा हम पुशअप चैलेंज करते हैं. उनको इन सब में बहुत मजा आता है. क्यों मजा आता है? एडोलेसेंट्स को मजा इसलिए आता है कि उनके दिमाग में एक रिवॉर्ड सेंटर होता है, और वो रिवॉर्ड सेंटर जब वो कुछ ऐसा करते हैं तब वो एक्टिवेट हो जाता है, उनको मजा आता है. तो एज अ पेरेंट अगर हम उनके साथ एक्टिवेट हो जाते हैं, मतलब आज जैसे मैं बोलूं कि मैं, माय सन इज 15 ईयर टिपिकल एडोलेसेंट, उसके साथ अगर मैं प्लैंक चैलेंज करूंगा तो हो सकता है कि मैं नहीं जीत पाऊं, बट देन उसको मजा आएगा कि यस माय फादर हैज डन प्लैंक चैलेंज विथ मी, माय मदर वाज देयर विथ मी, तो उससे उसको जो मजा आएगा, मतलब दैट इज अ क्वालिटी टाइम विच इज अगेन द सेकेंड लव लैंग्वेज एज द गैरी चैपमैन से कि वो होता है, कि उससे बच्चों को बहुत ज्यादा फायदा होता है. तो आप कोई भी प्रैक्टिस करके देखो. आप एक बार ये हैप्पीनेस जार वाला जो मैंने बोला था ना, जैसे आपको अपने बच्चे पे गुस्सा है, उसने कुछ ऐसा कर दिया जो बिल्कुल नहीं करना चाहिए. सी, देयर आर टू थिंग्स, वन इज पार्डनेबल थिंग्स, सेकंड इज नॉन पार्डनेबल थिंग्स. पार्डनेबल थिंग्स मतलब बच्चे ने बैक टॉक किया, आपके सामने कुछ बोल दिया, तो दैट इज फाइन, कि वो उनका जो चीज है, अभी जो डेवलपमेंट हो रहा है उस डेवलपमेंट में, और आइडेंटिटी क्राइसिस हो रही है, उसका डेवलपमेंट हो रहा है, तो वो करने ही वाला है. बट देन If you say कि उसने आपके किसी भी रिलेटिव को मारा, जैसे मतलब कुछ ऐसा हुआ कि बच्चे ने आपको स्लैप कर दिया, आप बच्चे को स्लैप कर दिए, उसने बैक स्लैप कर दिया, that is not pardonable. मतलब आपको तो करना ही नहीं है, बट उसने अगर ऐसा कुछ किया है, then he must have some consequences also. And consequences ऐसे होने चाहिए जो हमने पहले से बोल के रखे. And most important thing, rule is equal for everybody. हम जब सबके लिए equal rule रखेंगे ना, कि ये सबका rule है, ये एंगर फ्री जोन है हमारा घर, यहाँ पे कोई नहीं चिल्लाएगा, और फिर हम बैठे हुए हैं, टीवी देख रहे थे, और बेटे ने अचानक से चैनल चेंज किया, अरे यार मेरी मैच चल रही थी, तूने क्यों चेंज कर दिया, ऐसे चिल्लाना आपको भी नहीं है. मतलब ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि हम जो बोलते हैं वो सबके लिए इक्वल है. और बोर्डम दूर करने के लिए इंपॉर्टेंट थिंग इज एक्सरसाइज. कोई भी एक्सरसाइज आप देखो, 15 मिनट की एक्सरसाइज के बाद बॉडी में जो एंडोर्फिन रिलीज हुआ ना, वो डेफिनेटली वर्क करेगा. Yes, thank you so much, sir, for that explanation. And the next question is how to handle sibling quarrels. Yeah, very vast topic. जैसे मैंने आज anger management लिया था, ऐसे sibling rivalry करके जो topic है वो बहुत ज़्यादा important है. But then, short में अगर मैं बोलूँ, again, I just forgot the name of the author, but very good book on sibling rivalry. I'll just post in a group once I remember. I
read it, but then I just forgot the name. It is Sibling Rivalry. The name of the book is Sibling Rivalry. Pehli cheez, kab sibling rivalry aati hai? Aap dekhte hain, aapke paas ek beta tha, wo akela hi tha, wo khud raja tha, matlab sab kuch usko hi milta tha. Suddenly the second child came and kya hota hai? Sab chote bachche ko, are wah, mera chota bachcha karke, everybody's attention is diverted directly towards the second child. Kyun? Kyunki wo chota hai. To sab uski taraf dhyan dena chalu rakhte hain. Ab usko apni cheeze share karni padti hai, usko jo pyar milta tha sabse wo share karna padta hai. Uski wajah se usko issues hote hain. To ye sibling rivalry ke liye hame sabse important cheez ye hoti hai ki jab bhi mother pregnant hai na, us time pe aap apne pehle bachche ko अपने पेट पे हाथ रख के बोलो कि बेटा अंदर जो भी किक मदर को फील होती है ना, हम सब देखते हैं कि मदर को किक फील होती है कि बच्चे की मूवमेंट हो रही है, तो उस टाइम पे आप बच्चे को वहां पे हाथ रख के बोलो कि देखो ये तुम्हारा भाई या बहन आने वाला है, उसकी मूवमेंट है जो मैं फील कर रही हूँ, तुम भी फील करो, तो उसको ऐसा लगेगा कि नहीं कोई और अच्छा आने वाला है. जब बच्चा घर पे लेके आते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि हम घर पे लेके आते हैं, तो सब एवरीबडी गिव्स गिफ्ट टू अ न्यू बॉर्न कि भाई ये न्यू बॉर्न के लिए सबने दिया. And we forget the first one. हम पहले को भूल जाते हैं, हम उसको अटेंशन देना भूल जाते हैं, हम उसको इन्वॉल्व करेंगे, उसकी कोई भी गिफ्ट ले रहे हैं ना, तो उस टाइम पे उस पहले वाले बच्चे को इन्वॉल्व करेंगे कि चलो हम दूसरे जो बच्चा आने वाला है उसके लिए गिफ्ट लाते हैं, और तुम्हारे लिए ये जो न्यू बेबी है ना उसने ये गिफ्ट भेजा है, ऐसा करके जब वो बच्चा घर पे आता है ना तो उसको भी कुछ गिफ्ट देना चाहिए कि ये आने वाले बेबी ने आने के साथ ही तुम्हारे लिए भाई या बहन जो भी बड़ा है उसके लिए गिफ्ट दी है. थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग, कभी ये मत करना चाहिए कि सिबलिंग राइवलरी में ये होता है कि हम हमेशा ये कर देते हैं, ज्यादातर, हमेशा तो नहीं, कि हम बड़े का ही फॉल्ट होता है, छोटे का नहीं होता, ऐसे करके ही बड़े को कुछ ना कुछ पहले बोलते हैं या फिर बड़े को एडवाइस देते रहते हैं कि तुझे तो समझना चाहिए, तू बड़ा हो गया. हम बड़ा हो गया ये देख रहे हैं, पर उन दोनों के बीच में 3-4 साल का ही फर्क है, वो ज्यादा फर्क है ही नहीं, हम ज्यादा बड़े उनसे, पर फिर भी अगर हमसे गलती होती तो उससे होने ही वाली, तो हमें ये बोलना नहीं चाहिए. लास्ट थिंग, प्रायोरिटीज जब भी हम देते हैं तो छोटे को अगर हम ज्यादा देते हैं तो बड़े को भी साथ में कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंस मिलना चाहिए. जब भी दोनों झगड़ रहे हैं, हम ये बोलते हैं सिबलिंग राइवलरी में हमें उनको सिखाना होता है लाइफ स्किल एजुकेशन, वो भी एक बहुत बड़ा टॉपिक है. और लाइफ स्किल एजुकेशन जब हम सिखाते हैं तो उस टाइम पे हमें ये देखना है कि दोनों एक दूसरे के साथ कैसे बात करते हैं, कम्युनिकेट कैसे करते हैं, उन दोनों का एक साथ बिहेवियर कैसा है, कोई भी झगड़ा होता है तो उसमें किस तरह से प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं. अगर वो अपने आप प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं ना तो हमें थोड़ा दूर रहना चाहिए. पर मैंने बोला वैसे, इफ दे आर हार्मिंग देयर सेल्फ और अदर्स, मतलब किसी ने एक खुद को कुछ हार्म किया या दूसरे को मार दिया, देन उस टाइम पे हमें ये ध्यान रखना होता है कि हम उस टाइम पे इंटरवीन करके दोनों को समझाना चाहिए, नहीं कि सिर्फ बड़े वालों को. अगर इतना करेंगे तो हो सकता है कि हम वो सिबलिंग राइवलरी कम करा सकते हैं. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, जब भी वो बिहेवियर ऐसा कुछ करते हैं जिससे आपको लगा कि उन्होंने अच्छा किया, अप्रिशिएट द बिहेवियर, उनको कुछ रिवॉर्ड भी देना चाहिए, कुछ छोटी सी चीज देनी चाहिए. अगर हम ये इतना अप्रिशिएट करना चालू करेंगे, जैसे बोलेंगे कि अच्छा आज तुम दोनों के बीच में झगड़ा हुआ, एंड आई सीन कि तुमने किस तरह से कुछ शब्द ऐसे नहीं बोले कि जिससे एक दूसरे को कोई प्रॉब्लम हो रहा है, एक दूसरे को कुछ मारा नहीं, आई अप्रिशिएट कि किस तरह से तुमने ये किया, चलो ये तुम दोनों के लिए बुक है, ऐसा कुछ भी रिवॉर्ड हम उनको दे सकते हैं तो वो हो सकता है कि धीरे धीरे कम हो जाए. Thank you so much, sir. As you rightly said, actually, this is what I think is happening in all the houses. Ki bada bachcha suddenly bada ho jata hai, aur chota kitna bhi bada ho jaye, hamesha chota hi rehta hai. So this is probably the reason, you know, which creates a lot of sibling rivalry. And it's us as parents, you know, who need to work on, you know, our behavior with children and the differences that we create between the children. और वहां अगर हम वर्क कर पाए तो शायद ये सिबलिंग राइवलरी इजीली टैकल, इजीली तो नहीं बट आई वुड से बेटर, बिकॉज नथिंग इज इजी व्हेन इट कम्स टू चिल्ड्रन. सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज समबडी इज आस्क्ड, आई मीन रादर टू क्वेश्चंस ऑफ अ सिमिलर मैनर. सो वन हैज गॉट अ चाइल्ड ऑफ 2 year ओल्ड एंड अनदर वन हैज गॉट अ चाइल्ड व्हिच इज 6 year ओल्ड एंड द चाइल्ड इज स्टबर्न एंड दे आर आस्किंग हाउ डू वी हैंडल अ स्टबर्न चाइल्ड. या आई वाज अ स्टबर्न चाइल्ड इन माय चाइल्डहुड एंड I really say that कि जब भी ऐसा stubborn होता है ना, क्यों होता है? सबसे पहले see ABC बहुत ज्यादा important होता है, you have to identify why the child is stubborn. See एक चीज समझो, अगर हमने अच्छे से communicate सब चीजें की होती है, आप देखो आप कहीं बाहर जा रहे हो, उस time पे उसको कुछ चीज चाहिए, उसने जिद की, आपने एक बार मना किया कि ये चीज नहीं मिलने वाली, ठीक है,
उसने दूसरी बार जिद की, आपने मना कर दिया। वो तीसरी बार रोड पे लेट गया, रोने लगा, एकदम से ऐसे हो गया कि नहीं मुझे चाहिए चाहिए चाहिए, एंड देन व्हाट हैपेंस, आपने लेके दे दिया। हुआ क्या इससे, मैसेज बच्चे को क्या गया कि मैंने एक बार दो बार बोला थोड़ा जिद करके, नहीं माने, फिर मैंने एकदम से अपना ब्रह्मास्त्र छोड़ा, ऐसे सबको एम्ब्रेस करना चालू कर दिया कि पेरेंट्स को, एक ऐसे पेरेंट्स से बच्चा इतना ज्यादा रो रहा है और 10 रुपए की चीजें नहीं दे रहे, और उस टाइम पे पेरेंट्स को पता होता है कि मैंने कल ही तुम्हें टॉफी खिलाई थी और डॉक्टर ने बोला हुआ है कि भाई रिपीटेड टॉफी खाने से दांत खराब होते, तो अभी नेक्स्ट वीक या नेक्स्ट मंथ ही मिलने वाली है, तो कितनी भी जिद कर लो नहीं मिलने वाला। सो पेरेंट्स बी फर्म, आपने अगर एक बार बोला है रीजनेबल, उसके लिए रीजन भी होना चाहिए कि भाई मैंने मना किया है, देन स्टिक टू देम। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग कि जब हम ये मना करते हैं उस टाइम पे अगर हमने मतलब रीजनेबल थे तो फिर ठीक है कि भाई हमने बच्चे को मना कर दिया। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, इग्नोर द चाइल्ड, वो लेट रहा होता है ना जब भी एकदम रोड पे ऐसे कोई सीन क्रिएट कर रहा होता है, जितना आप उसको देखोगे, जितना बाकी सब देखेंगे ना उसको, ज्यादा वो कहते हैं ना कि एनकरेजमेंट मिलता है, क्या ये सब लोग मुझे देख रहे हैं, चलो मैं फिर से करता हूँ फिर से करता हूँ, ऐसे वो छोटी उम्र से सीखना चालू हो जाता है। मैंने कहा वैसे ये जो स्टबन होते हैं ना बच्चे, उन बच्चों के जो वायरिंग होते हैं वो छोटी एज में, मतलब जो हमारे एग्जॉन्स थे उनका जो वायरिंग हुआ वो ऐसा हो गया होता है कि हमने रिपीटेडली ये किया, पेरेंट्स मान गए तो हम दूसरी बार भी यही करेंगे। इवन पीडियाट्रिशियन की तरफ पे डॉक्टर अर्चना, मेरे पास बच्चे ऐसे आते हैं जो 6 महीने की एज पे क्या होता है कि अचानक से रोने लगते, सांस रोक लेते तो उसके पूरे बॉडी में ऑक्सीजन कम मिलता है, वो ब्लू हो जाते हैं, या किसी किसी बच्चे को खींच भी आ जाती है, एंड देन पेरेंट्स सडनली पैनिक कि क्या हो गया क्या हो गया। हमारी लैंग्वेज में हम उसको ब्रेथ होल्डिंग स्पेल बोलते हैं, और यहां से ही स्टबननेस की शुरुआत होती है। बच्चे ने देखा कि मैंने सांस रोकना चालू किया, उसको पता नहीं था कि मेरे शरीर में ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा तो हार्म होगा, मैं ब्लू हो जाऊंगा, और उसने रोका, पर उसने क्या फील किया कि मेरे पेरेंट तुरंत मुझे इंपॉर्टेंस दे रहे। उसको जब पता चलना चालू होता है कि मैं ब्लू हुआ मतलब ऑक्सीजन कम पहुंचा या खींच हुआ, उसकी बॉडी तुरंत नॉर्मल होना चालू कर देती है, वो नॉर्मली सांस जो रोक ली थी वो नॉर्मल करना चालू करेगा, बट उसको पता चल गया कि मेरे पेरेंट्स मेरे को अटेंशन दे रहे हैं, तो जब भी वो जिद करना चालू करेगा उस टाइम पे वो सांस रोक लेगा, एंड देन पेरेंट्स, अरे इसको तो ऐसा हो जाता है, बहुत ज्यादा तकलीफ है, तो हम इसको जो चीज चाहिए वो दे देते हैं। ऐसा मत करो, आपने जो ना बोला वो ना बोलना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर उसके पास 10 टॉयज हैं और फिर वो बोलता है कि मुझे 11वां चाहिए, और आपको लगता है कि ये 10 से अभी खेला ही नहीं है, तो पहले उससे 10 के साथ खेलने दो, फिर उसको अगर जरूरत है तो नेक्स्ट दो। साथ में हम इग्नोर करते हैं वो तो ठीक ही है, पर हम थोड़ी और हैबिट्स भी, जब सबन बच्चे होते हैं ना उन बच्चों को हम दूसरे बच्चों के साथ जब खेलना शुरू कराते हैं तो उस टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट होता है उनको ग्रुप एक्टिविटीज में इन्वॉल्व करना। कई बार ये होता है कि मेरा बेटा मुझे बोलेगा कि पापा मुझे तो सिर्फ बैटिंग ही करनी है, मुझे बॉलिंग नहीं करनी, फील्डिंग नहीं करनी, तो मैं बाकी कुछ नहीं करूंगा। ये नहीं, हम शेयरिंग सब कुछ सिखाएंगे कि इफ यू वॉन्ट टू हैव क्रिकेट देन आपको बैटिंग भी करनी है, बॉलिंग भी करनी है, फील्डिंग भी करनी है। ये सब चीजें धीरे धीरे करते रहेंगे तो बहुत धीरे धीरे, मतलब ये चेंजेस जो आते हैं वो धीरे धीरे आएंगे, बट देन स्टबननेस को कवर कर पाएंगे। इंपॉर्टेंट थिंग लास्ट, जब भी बच्चा ऐसा जिद्दी होता है ना, तो व्हाट आई यूज टू टेल टू माय पेरेंट्स, आप कोई इमेजिनरी स्टोरी चालू करो। जैसे रात को सोते वक्त हमेशा बच्चों के साथ हम स्टोरी करते हैं, तो यू मेक योर चाइल्ड हीरो ऑफ दैट स्टोरी और हीरोइन ऑफ दैट स्टोरी, मेन जो होता है वो करते वक्त आप उसको है ना बीच में जो जिद वाला पार्ट होता है ना वो लेके आओ, और बोलो कि ये जिद वाले पार्ट से देखो इसको कैसा हुआ, इसको जो मिलना चाहिए था वो नहीं मिला, लोग इससे जो प्यार करते थे वो कम करने लगे, तो ये करना जरूरी है, ये अच्छा होता है, एंड देन लेट द चाइल्ड स्पीक कि नहीं नहीं अगर उसने ऐसा नहीं किया होता तो फिर बहुत अच्छा होता। और जब बच्चा ऐसा बोलता है ना कि ये ऐसा करना चाहिए, उसने खुद ऑप्शन दिया, तो वो सीखता है और फिर वो धीरे से बोलेगा। जैसे मैंने 2-3 बार ये स्टोरी मेरी बेटी पे जब की थी तो कहती है क्या पापा हर बार मुझे स्टोरी में लेके आ जाते हो, आप कुछ नया स्टोरी सिखाओ ना, ऐसा कुछ नया स्टोरी बोलो ना, उसको भी समझ में आ जाएगा कि बाय स्टोरी यू आर गिविंग अ मैसेज कि जो आपकी जिद थी वो गलत थी। सो ब्यूटिफुली एक्सप्लेन। सो बेसिकली इट इज अ वे टू टैकल चिल्ड्रन हु आर वेरी वेरी स्मॉल, एंड इट्स गोइंग टू बी डेफिनेटली डिफरेंट फ्रॉम हाउ वी टैकल यू नो द ओल्डर चिल्ड्रन। सो यंगर चिल्ड्रन नीड अ डिफरेंट काइंड ऑफ टैकलिंग। सो देयर्स अ क्वेश्चन व्हिच मे बी आउट ऑफ द प्रीव्यू ऑफ टुडेज टॉक, बट स्टिल द क्वेश्चन हैज बीन आस्क्ड, हाउ टू मैनेज एंगर इन स्पेशल चाइल्ड, समबडी विद ADHD और समबडी विद बिहेवियरल इश्यूज। सो
Very good question, Dr. Archana. And the thing is, see, whenever the child is special, they are having some behavioral issues with them. एक से फॉर एग्जाम्पल जैसे अभी आपने बोला ना कि कोविड सिचुएशन है, हमारे एडीएचडी के जितने बच्चे आते हैं, मतलब जितने पेरेंट्स को अगर पता नहीं है कि एडीएचडी क्या, तो उनके लिए शॉर्ट में मैं बोलूंगा कि वो एक जगह पे बैठ नहीं सकते, अटेंशन डेफिसिट होता है उनका और हाइपर एक्टिविटी होता है, मतलब वो घूमते ही रहते हैं, वो एक की एक चीज कई बार करते रहते हैं, उनको बस वो करना होता है। और फिर आपने कोविड में बोल दिया बाहर निकलना नहीं है, फ्रेंड के साथ मिलना नहीं है, उनका जो रूटीन था वो रूटीन नहीं है, उनकी अगर थेरापी चल रही थी तो वो थेरापी के लिए उनको बाहर जाना था वो नहीं जा पा रहे, तो इन सब चीजों की वजह से उनको गुस्सा बहुत आया। एंड इन सब चीजों में अगेन मैं यही बोलूंगा कि जो एंगर मैनेजमेंट की टिप्स है ना वो सेम रहेंगे। आप ये देखो, आपके बच्चे को बहुत गुस्सा आ रहा था, वो सब चीजें तोड़ फोड़ रहा था, आप सिर्फ एक जादू की जप्पी लेके थोड़ी देर के लिए उसके साथ रहते हैं। सी व्हेन यू हग समवन, तो वो जो एक बॉडी में हमारा पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम जो एक्टिवेट हो जाता है, उस सिस्टम एक्टिवेशन की वजह से ऐसा हो जाता है कि वो एकदम से अच्छा धीरे धीरे फील करना चालू हो जाएगा। वो थोड़ी देर के लिए हो सकता है कि आपको मारना चालू रखेगा, बट देन ग्रेजुअली आपने उसको हग करके रखा है, उसको अच्छा लगेगा। आपने उसके साथ थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम देना है, आपको क्वालिटी टाइम जो हम देते हैं वो तो देना ही है, पर थोड़ा और एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ेगा, जिसकी वजह से उसकी जो थेरापी आप करा रहे थे वो नहीं हो पा रही, या उसको जो इश्यूज आ रहे हैं वो इश्यूज हम सॉल्व करा सकते हैं। थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग, आप बच्चों को ना कोई ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व करो, जैसे कि एक्ट ऑफ सर्विस, अगेन वन ऑफ दी लव लैंग्वेज। एक्ट ऑफ सर्विस मतलब उस बच्चे को आप ऐसा बोलो कि चलो बेटा आज तुम्हारे पास 10 खिलौने हैं ना, एक खिलौना किसी और बच्चे को देते हैं एज अ गिफ्ट, और जो अंडर प्रिविलेज है उसको हमने दिया, तो वो देने के बाद उसके चेहरे पे जो खुशी दिखेगी वो अगर ये बच्चा फील कर पाएगा कि मैंने किसी और को खुश किया, तो उसकी वजह से भी उसका एंगर कंट्रोल हो सकता है। थोड़ी मेडिसिन एडीएचडी बच्चों में आती है जो हमें देनी पड़ती है जब वो एंगर ऐसा होता है, और इट्स इजी, मैंने बोला ना कि कामिंग डाउन टेक्निक्स, हम बच्चों को बोलते हैं चलो रिवर्स काउंटिंग करो, वो करते हैं, वो बॉल को स्क्वीज करते हैं। एक 9 साल का बच्चा मेरे पास बहुत अच्छे से बोलता है कि अंकल मम्मी ने सब कुछ सिखाया है, पर जब गुस्सा आता है ना तब ये सब याद नहीं आता, अभी आप मुझसे पूछोगे ना तो मुझे सब कुछ याद आता है। तो उस बच्चे को हम ये बोलते हैं कि आप इसकी प्रैक्टिस करो, अभी प्रैक्टिस करो कि गुस्सा आएगा तो क्या करोगे, अच्छा ये हो जाता है मैं ये करूंगा, अच्छा इसकी जगह पे अल्टरनेटिव ये करेंगे तो क्या होगा, तो वो कर सकते हैं। एंड जब ऐसे स्पेशल किड्स होते हैं तो उनको थोड़ी मेडिसिन होती है जो अगेन अंडर प्रिस्क्रिप्शन ऑफ डेवलपमेंटल पीडियाट्रिशियंस आप ले सकते हैं, जिससे उनका एंगर थोड़ा सा कम हो सकता है। थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग अप दैट क्वेश्चन सर। देयर इज अ क्वेश्चन दैट इफ समवन इज डिप्रेस्ड ऑल द टाइम एंड इज एक्सपेक्टिंग हिम और हर टू बी परफेक्ट, नीड्स अटेंशन ऑलवेज, but gets angry when no one listens to them. So what to do in this kind of a situation? A person is depressed and seeks attention. ये तो हम सबके साथ होता है, हम सबको attention चाहिए। तो इसके लिए जो simple चीज है वो है, एक you identify. See, identify the cause of a depression. हम सबके साथ problem क्या होता है, हम जब भी fever आता है ना तो उसकी medicine ले लेते हैं कि भाई मुझे फीवर था मैंने मेडिसिन ले लिया, पर अगर मुझे या मेरे बच्चे को डिप्रेशन है तो हम एक्सेप्ट ही नहीं करते। लेट मी टेल यू पेरेंट्स फ्रेंकली, ग्लोबली डेटा सेज 50% ऑफ मेंटल इलनेस स्टार्ट्स बिफोर द एज ऑफ 14 ईयर। तो वो 50% ऑफ मेंटल इलनेस में सबसे कॉमन क्या हुआ, डिप्रेशन। हम जो बोलते हैं वो सबसे कॉमन डिप्रेशन हुआ। सी व्हेन दीपिका पादुकोण सेड आई एम डिप्रेस्ड, तो सबको ऐसा लगा कि सेलिब्रिटी डिप्रेस हो सकती है तो कोई भी हो सकता है, एंड देन एक्सेप्टेंस आना चालू हो गया। एवरी फोर्थ पर्सन इन द वर्ल्ड इज डिप्रेस सम टाइम्स, मतलब ऐसा होता है कि कभी, जैसे मैंने बोला मैं गुस्सा होता था तो कभी मुझे भी डिप्रेशन आता था, रीजन कुछ भी हो सकता है। तो इस बच्चे में पहला तो हमें डिप्रेशन का कारण ढूंढना होगा, क्यों डिप्रेशन। सेकेंड, वेन यू हैव एम्पैथेटिक लिसनिंग, अगर आपने अपने कान दिए ना उस बच्चे को, जैसे उसने बोला ना कि उसको अटेंशन चाहिए, आप उसको जब अपना टाइम देते हैं, सी Nothing is better gift than you're giving your time to a child. आप जब अपना time देते हैं ना, then you are giving a part of your life which cannot be replaced. वो कभी वापस नहीं आने वाला। जैसे हमारी लाइफ में 84,600 seconds होती हैं, उस seconds per day, तो उस seconds को अगर हम किसी को भी देते हैं तो उस time पे ये हो जाता है कि उसको अपना जो कुछ भी problem है वो solve हो जाता है। जिसको भी attention seeking की habit है ना, उन बच्चों के लिए एक बहुत ज्यादा अच्छी चीज क्या होती है, आप उसको किसी भी स्पोर्ट्स में डाल दो।
क्यों? किसी भी स्पोर्ट्स में डालोगे तो उस स्पोर्ट्स में बिकॉज उसको अटेंशन चाहिए, वो बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। जब वो बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा, अप्रिशिएशन मिलना चालू हो जाएगा, तब उसका ये अटेंशन सीकिंग भी कम हो जाएगा, एंगर भी कम हो जाएगा। बट देन अ टिप ओवर हियर इज, जब हम बच्चों को स्पोर्ट्स में डालते हैं ना, मैंने ये देखा है, जब हम बच्चों को स्पोर्ट्स में डालते हैं ना, जैसे मेरा बेटा स्पोर्ट्स में गया, क्रिकेट में एक सिक्स मार दिया ना, तो हम क्या बोलते हैं, अरे बेटा तूने तो सचिन से अच्छा सिक्स मारा। सी द थिंग इज, उसके दिमाग में ये बात चली जाती है कि मैं सचिन से अच्छा प्लेयर हूं, और फिर क्या होता है, रियलिटी में ही इज जस्ट अ सिंपल प्लेयर, और जब वो जब परफॉर्म करना होता है उस टाइम पे परफॉर्म नहीं कर पाता तो उसको स्ट्रेस आता है, उसको डिप्रेशन आता है, उसको एंगर आता है, ये सब आता है। उस टाइम पे रियल अप्रिशिएशन क्या हो सकता था, अरे बेटा वाह क्या मस्त सिक्स मारा, तू एक बार और मार के दिखा। ऐसा अगर हम रियल अप्रिशिएशन करेंगे तो उसका जो कुछ भी इश्यू है वो सॉल्व कर सकते हैं। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाउ टू बी काम व्हेन प्रीटीन्स डोंट लिसन टू समथिंग डिस्पाइट लाइफ मैनेजमेंट थिंग, एंड हाउ टू एक्सप्लेन टू देम विदाउट गेटिंग फ्रस्ट्रेटेड और एंग्री। आई थिंक यू हैव ऑलरेडी कवर्ड इट, बट इफ यू कुड जस्ट गिव वेरी शॉर्ट यू नो इन ब्रीफ सम आंसर टू दिस क्वेश्चन। The whole session was rather about this so particular teens question. के साथ main चीज ये होती है, see, एक चीज जो मैं अपने session में बोलना भूल गया, ये अभी बोलूंगा। Teens को जब भी हम गुस्सा आता है ना, वो कुछ भी talk back करते हैं और हमें भी गुस्सा आता है, उस time पे हम क्यों calmly react कर सकते हैं? एक reason है prefrontal cortex। हमारा जो prefrontal cortex होता है ना, उसका जो maturation है वो around 24-25 years के आसपास हो जाता है, और बच्चों में ये नहीं होता। अब ये prefrontal cortex क्या करता है, आपका जजमेंट जो आप लेने वाले हो, आप जो कुछ भी चीज करने वाले हो, उसमें आपको हेल्प करने वाला है। तो आप में मैच्योर हो गया एक्चुअली, तो ये देखा है कि कई बार एडल्ट होने के बाद भी वो मैच्योर नहीं होता और आप जजमेंट नहीं लेते, तो प्रॉब्लम हो सकता है। बट देन बच्चों में ये मैच्योर नहीं होता, इसलिए वो टॉक बैक जब भी करते हैं तो उस टाइम पे सिंपल रूल्स, इफ यू थिंक ये बिहेवियर ऐसा था कि जो नॉन निगोशिएबल है, देन इमीडिएटली कॉन्सिक्वेंसेस कुछ आनी चाहिए। अगर वो निगोशिएबल था, टाइम आउट। 15 साल का बच्चा है, आपने बोला 15 मिनट आप बाहर चले, 15 मिनट बाहर जाके आपने क्या किया, डीप ब्रीदिंग करना चालू कर दिया, रिलैक्सेशन चालू कर दिया, आपने अपना हैप्पीनेस जा। सोचो जब आपको बच्चा नहीं हो रहा था, आपने कितनी बार प्रे किया, आपने कितने ज्यादा एफर्ट्स किए तब वो बच्चा हुआ, आज उसी बच्चे पे गुस्सा आ रहा है, तो वो उसकी हैप्पी मोमेंट्स को याद करो। ये सब करने के बाद जब आप काम हो जाते हो ना, उस टाइम पे टॉक टू योर चाइल्ड। सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है, अच्छा तुमने ये किया, तुम्हें ये लगता है कि तुम्हारी गलती थी, एंड बिलीव मी 99% टाइम दे विल से मेरी तो गलती नहीं, इवन इफ देयर फॉल्ट वाज देयर दे विल से मेरी तो गलती नहीं। हमेशा ये अगर ऐसा हो रहा है तो आपको ये कन्विंस करना होगा अपने कम्युनिकेशन से, असर्टिव कम्युनिकेशन से, द थिंग विच हैपेंड वॉज नॉट राइट। एंड अगर उस टाइम पे आपने बाय मिस्टेक, अगर कभी ऐसा हुआ हो कि आपकी गलती हुई हो, मतलब बाय मिस्टेक नहीं, आपकी गलती हो और आपने बोला देखो जब मेरी गलती थी तब मैंने तुम्हें सॉरी बोला था ना, तो आज तुम्हारी गलती पे तुम्हें सॉरी बोलना चाहिए, अगर आप ऐसा बोलते हो सकता है कि वो अपनी मिस्टेक को एक्सेप्ट करेगा, सॉरी बोलना सीखेगा, एंड जब उसे पता चलेगा कि नहीं एंगर की वजह से आज मुझे भी हार्म हुआ, तो वो धीरे धीरे उसको काम करेगा। थैंक यू। True, and I think one common thing which every parent will agree कि बच्चों को भाषण देना पसंद नहीं है, बच्चों को क्या करो ये बोलना पसंद नहीं है, बच्चों को किट-किट करना पसंद नहीं है। बच्चों को बदलने से थोड़ा सा बेटर रहेगा कि हम अपने आप को बदले, क्योंकि वो थोड़ा सा इजी जाएगा। बच्चे ग्रो कर रहे हैं, हम ग्रो कर चुके हैं, सो इट देयर हैज टू बी सम डिफरेंस बिटवीन द एडल्ट्स एंड द चिल्ड्रन। द नेक्स्ट क्वेश्चन, रिमेंबर वी आर हैविंग 2 years, लिसन मोर एंड टॉक लेस। Absolutely. Even though today I talk more, but then you all have listened more. So that is what is to be done while you are dealing with teenagers. उनके साथ जब बात करते हैं तो उनसे सुनो, और सुनने से ऐसा हो जाएगा कि जितना हम सुनेंगे उतना जल्दी वो सीख जाएंगे। Yes, and I can vouch for it, because for my teenager, whenever I, you know, there was a time when I used to give them on everything that they used to share with me, I used to give them, you know, start giving them life lessons, ki beta, aisa kara, tu zindagi mein aisa hota hai, zindagi mein waisa hota hai. And the biggest life lesson my son told me that, mama, for everything, we don't need lecture from him. We are sharing this because we want to share with you. So just listen about it, you know. So probably bachcho ko kai baar aap se, you know, they don't want advices from you. There are sometimes when they just want to talk to you. So as Dr. Kariya rightly said, it will help if we listen more and, you know, give them less of the salah.
So we'll take Dr. Jyoti Chidgupkar and Dr. Yashwant Gade, Dr. Bandekar as the last questions. Sir, same question, how to control anger while taking studies in children. So, I mean, I think more or less the things are going around with the same, but if you could give some pointers there. So, study ke time mein jo gussa parents ko aata hai na, wo kis liye aata hai, pata hai ma'am? Ke hamari expectation hoti hai, every child should be Einstein. Absolutely. Mera bachcha first hi aana chahiye, aur uski wajah se hame gussa aata hai. See, kai baar ye hota hai, ke wo jo homework kar raha hota hai, ya study kar raha hota hai, us time pe. कुछ चीजें ऐसी होती है जो उसके कंट्रोल में नहीं होती. मतलब जैसे आज मैं बोलूं तो मेरा मैथ्स अच्छा है पर मेरे बेटे का अच्छा नहीं है. इफ आई कंपेयर के यार ये मैथ्स तो बहुत इजी होता है तुझे क्यों समझ में नहीं आता, बट देन हो सकता है कि उसका कुछ और सब्जेक्ट इतना अच्छा है जो मेरा नहीं था. तो हमें सबसे पहले एक्सेप्ट करना पड़ेगा द स्ट्रेंथ्स ऑफ आवर चाइल्ड, कि वो किस चीज में अच्छा है. वो स्टडीज में अगर हमें किचकिच ऐसे हो रहा है, ज्यादा किचकिच हो रहा है, तो क्या हम ये देख सकते हैं कि वो क्रिकेट अच्छा खेलता है, वो पियानो अच्छा बजाता है. जैसे अभी स्टार्टिंग में ही सर ने जो पिकासो का एग्जांपल दिया था कि सी ही कैन ड्रॉ सच अ वंडरफुल पिक्चर्स और मेरे से तो एक राउंड भी नहीं होता, तो अगर मैं उसके साथ कंपैरिजन करने जाऊं तो मैं हमेशा जीरो रहूंगा. सो इफ यू वांट कि आपका बच्चा स्टडीज में एक्सेल करे, सी इट इज ऑलवेज गुड कि आप पढ़ना तो चाहिए हमें, बट देन इट इज नॉट ऑलवेज कि मुझे फर्स्ट आना चाहिए. सेकेंड, उसकी जो भी दूसरी चीज है जिससे वो, मतलब कई बार ऐसा होता है, मैंने ये देखा है मेरे फ्रेंड का एक बच्चा है वो स्टडी में इतना अच्छा नहीं है, बट देन जितने भी रिलेटिव उसके साथ मिलते हैं ना, उन सबके साथ वो बहुत प्यार से बात करता है, उन सबको प्यार छूता है, सबके साथ इस तरह से बात करता है, तो आपको ये गर्व होना चाहिए कि उस बच्चे में जो संस्कार है वो बहुत ज्यादा अच्छे हैं. हालांकि उसकी स्टडी में थोड़ा इश्यूज है, तो वो स्टडी में डिस्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए. सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन आज के टाइम में अगर बच्चों के साथ जो हो रहा है ना, पहले के टाइम में क्या होता था, कोविड में तो हमने बच्चों को मोबाइल ही दे दिया कि लो बेटा मोबाइल लो पढ़ने बैठ जाओ. पहले हम ये बोलते थे बेटा मोबाइल छोड़ पढ़ने बैठ, और अब हम बोलते हैं ले बेटा मोबाइल और पढ़ने बैठ. तो वो मोबाइल की वजह से डिस्ट्रैक्ट बहुत हो जा रहे हैं. वो जो डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं ना, हमें ये लगता है कि वो क्लास अटेंड कर रहे हैं. मैं जितने भी स्कूल्स में ये सेशंस लेता हूँ उनमें कई बार ऐसा देखा है कि बच्चे आपका लेक्चर तो सुन रहे होते हैं पर साइड में दूसरी विंडो भी खुली, तो वो जो दूसरी विंडो खुली होती है ना, उस विंडो को बंद कराना है. स्टडी में जो कुछ भी इश्यू आ रहा है उसके लिए अगर बच्चों से ये कंट्रोल नहीं होने वाला. सी सोशल मीडिया, आज आप सोचो माय फादर इज 72 एंड मेजॉरिटी ऑफ हिज टाइम इज स्पेंड ऑन व्हाट्सएप. क्यों? क्योंकि इतना ज्यादा उसके ऊपर आता है. अगर वो कंट्रोल नहीं कर सकते देन हाउ कैन आई एक्सपेक्ट माई 10-year-old चाइल्ड टू कंट्रोल मीडिया यूजेस. वो नहीं हो सकता. और उसको कैसे कंट्रोल करेंगे? हम उनके साथ बैठेंगे स्टडी के टाइम में. वन ऑफ द पेरेंट मस्ट सिट विद द चाइल्ड, look at what the child is doing online and then hum uski study mein jo bhi difficulties hai na usko solve kara sakte hain. See for example maths mein bacche ko issue hai, aapka maths acha tha, aap usko padha sakte hain, nahi to kisi friends ki help de sakte hain, teachers ko bol sakte hain ki wo usko help kare. Ye sab cheeze jab hum karte hain to acha rahega. Study distraction se bachne ke liye ek pomodoro technique hai, main last mein leta hu, last cheez hi bol raha hu. ये बच्चों को सिखाना बहुत जरूरी है पेरेंट्स. पोमोडोरो टेक्निक क्या होती है? आप बच्चों को स्टडी जब कराते हैं ना, तो 25 मिनट्स लेट देम स्टडी, एक कंसंट्रेशन के साथ पढ़ने दो, आप उसके साथ बैठे रहो, और फिर 5 मिनट का ब्रेक. अब वो 5 मिनट का ब्रेक हम क्लॉक, अलार्म क्लॉक रख के रखेंगे, हम बच्चे के साथ इंटरेक्शन करेंगे, उसको म्यूजिक सुनना है म्यूजिक करने देंगे, उसको स्ट्रेचिंग करना है स्ट्रेचिंग करने देंगे, उसको कुछ एक्टिविटी करनी है करने देंगे, बट देन आफ्टर 5 मिनट्स अगेन 25 मिनट्स. ऐसा अगर शेड्यूल बनाना हम उनको सिखा देंगे तो हो सकता है कि वो थोड़ा अच्छे से करें. एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, जब हम बच्चे को ये सब स्टडी स्किल सिखाते हैं ना, तो उस टाइम पे ये इंपॉर्टेंट होता है हम अपना भी शेड्यूल कहीं ना कहीं चिपका के रखें कि ये मेरा शेड्यूल है, एंड देन लेट द चाइल्ड सी कि माई फादर और माई मदर इज फॉलोइंग द शेड्यूल, लेट मी फॉलो द शेड्यूल ऑल्सो. एंड उससे ऐसा हो जाएगा कि वो धीरे धीरे वो जो हमारा स्टडी टाइम का प्रॉब्लम आ जाएगा वो सॉल्व हो सकता है. Sure. So 3 questions more, which we already have in the chat box. So I understand that we are short of time, but if you don't mind, we can take it up. No issue. Yeah. So I'm skipping the questions which are more or less of the similar manner. So I hope the participants have got their answers when the similar manner questions have been asked. So I'm asking a question which is slightly different. If we ask any question to a teenager, they get angry and upset at the question. So how do we address this? So somebody has asked in a similar manner. I have a teenager daughter who's 14. If things don't happen her way, she slams the door and goes into Kopuan Bhavan.
So we have tried to explain, but it's of no use. So one is they do not answer your questions. They don't like to answer your questions. And second is if you ask them something, they get angry. So I think the anger part has already been controlled. But how do we communicate with our children is, I think, an entirely different aspect by itself. And to the viewers who are viewing this, we already have taken one session on improving communication, that is bridging parent-teen communication. And that session is also available on our Teen Talk YouTube channel. You can view there. But I'll request sir to please answer it in short, if you don't mind, sir. Yeah, thank you, ma'am. I'll try this. I mean, it is a normal. वो कहते हैं ना कहानी घर घर की. ये हर जगह का ऐसा है कि मतलब जो teenagers होते हैं, you have to first thing. मैंने जैसे बोला ना accept anger. So you have to accept the changes occurring in the teenagers. See, जब puberty start होती है teenagers में, तो उनका physical changes हमें दिखता है. उनका weight बढ़ रहा है, उनका height बढ़ रहा है. ये सब हमें चीजें दिखती है. But जो हमें नहीं दिखता, वो उनके mental changes होते हैं. उनकी जो आइडेंटिटी क्राइसिस है, उनकी जो बॉडी इमेज है, उनका जो एंगर जोन है, ये सब हमें नहीं दिखता है इस टाइम पे. द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, फर्स्ट थिंग, जैसे मैंने बोला था वैसे, सी हाउ मेनी ऑफ यू, जितने पेरेंट्स है, आप ये बोलो, आप कितने अपने बच्चे को, जब छोटा था तो सब अपने बच्चे को हग करते थे, अब टीनेज में आ गया तो आप हग करते हैं, जब छोटा था तो आप उसको किस करते थे, अब आप उसको किस करते हैं, जब छोटा था तो आप उसके साथ बहुत ज्यादा टाइम पास करते थे, आप उसके लिए घोड़ा बन जाते थे, खेलते थे उसके साथ, बड़ा हो गया तो वो जो खेलना चाहता है, जैसे मैंने बोला ना कि मेरे बच्चे को प्लैंक करना है, एंड देन एट द एज ऑफ 42 अगर कोई मुझे बोले के, या 50-60 पे कोई बोले के चलो प्लैंक करो, तो क्या आप रेडी हैं जो बच्चा करना चाहता है? बच्चा आज सोशल मीडिया पे एक्टिव है, वो रील बना रहा है और आपको बोलता है कि पापा आप भी डांस करो, तो क्या आप उसके लिए रेडी हो? क्या आप उसके साथ जब एडप्ट हो नहीं पा रहे हैं तो उसकी वजह से प्रॉब्लम हो रहा है. तो जब भी ये बैक मतलब कम्युनिकेशन है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट थिंग, सी देयर आर थ्री थिंग्स इन अ कम्युनिकेशन, जैसे थ्री टाइप्स मैंने बोले थे कि भाई असर्टिव कम्युनिकेशन है, पैसिव कम्युनिकेशन है, या एग्रेसिव कम्युनिकेशन है. वैसे ही थ्री टाइप्स होते हैं कम्युनिकेशन में. एक सेंडर होता है, मैं कुछ बोल रहा हूं तो सामने रिसीवर भी होना चाहिए और बीच का कंटेंट भी होना चाहिए. तो जब आप बात करते हैं, जैसे डॉक्टर अर्चना आपने बोला ना कि योर चाइल्ड यू एवरी टाइम सेज के जो कुछ भी बात करनी होती है उसमें लेक्चर नहीं होता, तो 15 मिनट दिन के तीन टाइम, अ मॉर्निंग टाइम, सेकेंड वंस दे कम फ्रॉम द स्कूल, एंड थर्ड द बेड टाइम, ये तीन टाइम ऐसे होते हैं जब आप 15-15 मिनट के लिए उनसे बात करो. आपने अगर एक बार उनसे बात करना चालू कर दिया ना, होता क्या है कि 14 साल की बेटी शॉर्ट कपड़े पहन के पार्टी में जाना चाहती है और फिर आपको गुस्सा आ जाता है कि ऐसे थोड़ा जाते हैं, हमारे घर में ऐसा अलाउड नहीं है. बट देन यू सी के ऑल पांच जो बाकी लड़कियां थी वो सब भी इस तरह से थी, और उस टाइम पे अगर सिर्फ वो पांच लड़कियां थी, आपने सुना नहीं और डायरेक्टली चिल्ला दिया, तो फिर वो सामने देखेगी क्या कि माय मदर स्लैम द डोर, माय मदर शाउटेड, सो व्हेनेवर यू आर एंग्री यू स्लैम द डोर और बिकम शाउट. तो वो रोल मॉडलिंग भी वहीं पे आ जाता है. उससे उल्टा अगर आपने उनसे बात की, आपने एक लिमिट, मतलब जो कुछ भी अपने रूल्स थे, फैमिली रूल्स, सी एवरी फैमिली इज हैविंग अ डिफरेंट रूल्स, एंड आई से जब सब फैमिली मेंबर्स उसको फॉलो करते हैं, देन दैट रूल इज परफेक्ट. वो कुछ भी हो सकता है, मतलब जैसे कि रात को हम 10 बजे सो ही जाएंगे, बट देन इफ फादर वॉचेस नेटफ्लिक्स टिल 12 एंड सेज टू अ चाइल्ड कि बच्चा 10 बजे सो जाने का, दैट इज नॉट अ रूल, वो रूल फॉलो हुआ ही नहीं, तो फिर वो बच्चा भी ऐसा ही करेगा. तो जब ऐसा कुछ भी है, तो आपको कम्युनिकेट करने के लिए इंपॉर्टेंट थिंग इज आप हमेशा से उससे बात करो, ये चीज मुझे पसंद नहीं है, सी आई लव यू बट आई डोंट लव द वे यू बिहेव, और आई डोंट लव द थिंग विच यू हैव डन. See, for me, you are important. मतलब जो मेरी बच्चा या बच्ची है वो मेरे लिए important है ही. But then, जो तुमने किया वो गलत है, तुम्हें ये एहसास होना चाहिए. And then, अगर वो सामने कुछ बोलती है और फिर मैंने बोला वैसे, हो सकता है कि हमारा भी कुछ फॉल्ट हो, तो हमें भी एक्सेप्ट करना चाहिए कि यार दिस इज माई मिस्टेक. जैसे मैंने बोला ना कि मैं एक बार अपनी बेटी पे चिल्लाया था, वो अभी बाजू में ही बैठी है, यहाँ पे कब से बैठी बैठी सुनी रही है और मुझे याद ही कराती है, एक बार आप मेरे पे चिल्लाए थे, एक बार आप मेरे पे चिल्लाए थे, देन आई मीन दैट वॉज माई फॉल्ट. मैं कुछ काम में बिजी था, गुस्सा इसलिए हो गया था कि उसका फॉल्ट नहीं था, मेरा ही फॉल्ट था, बट देन आई सेड सॉरी, बट वो मुझे रिपीटेडली याद कराती है. तो कम्युनिकेशन में इंपॉर्टेंट चीज है कि हम एक दूसरे की गलती जो होती है उसको स्वीकार करें. जब हम स्वीकार कर लेते हैं कि ये गलती मेरी थी, तो फिर उसका सॉल्यूशन बहुत ईजी है. So nicely explained. One is how to handle absent-minded behavior in children.
अगेन मे बी नॉट पार्ट ऑफ टूडेज टॉपिक बट अ वेरी इंपॉर्टेंट रीजन की जिससे पेरेंट्स गुस्सा हो जाते हैं कि बच्चों को हजार बार बोलिए एक ही चीज और फिर भी वो नहीं करते हैं, नॉट बिकॉज दे डोंट वॉन्ट टू डू बट दे आर समहाउ एब्सेंट माइंडेड. सो ये चीजों को किस तरह से हम हैंडल कर सकते हैं? बहुत ही रिलेवेंट है एक्चुअली. एंगर का रीजन भी ये है, एब्सेंट माइंडेड थिंग. से फॉर एग्जाम्पल, मैं अपने बच्चे के एग्जाम्पल देके इसलिए बोलूंगा कि माई सन इज 15. अब वो रूम में जब भी पढ़ता है ना तो क्या होता है, पढ़ते पढ़ते रूम से बाहर आ जाता है, वो भूल जाता है ट्यूबलाइट बंद करना, फैन बंद करना, हमेशा भूल जाता है. मतलब उसका ऐसा है कि वो भूल ही जाता है. एंड देन व्हाट हैपेंस, माय वाइफ सेज कितनी बार, आई सॉरी मैं गुजराती में आ गया था, ओके, कितनी बार बोला कि ये लाइट बंद कर, पंखा बंद कर, तू बंद नहीं करता, नहीं करता. एंड देन फिर वो ऐसे होता है कि बंद कर देता है एक बार. फिर कई बार क्या होता है, नहीं करूंगा, ऐसे करके सुने बिना ही बाहर निकल जाता है, खेलने चला जाता है, ऐसे होता है. सो इस टाइप की चीज को हम डील कैसे करें? द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जब भी वो कर रहा है ना तो उस टाइम पे जैसे उसने फैन बंद नहीं किया है, सिंपल चीज के हमने बोला कि जब भी स्टडी करने के बाद बाहर आ रहे हो फैन बंद नहीं किया, वो रूम से बाहर आने वाला है, हमें पता है ना, उस टाइम पे वहीं पे खड़े रहने का. एंड उसको हम बोल सकते हैं कि बेटा फैन बंद करो, लाइट बंद करो, फिर उसको बाहर आने दो. एक वीक के लिए हमने ये प्रैक्टिस कर लिया, फिर एक वीक के बाद जब वो बाहर आ रहा है सब सिर्फ देखने का, उसको समझ में आ जाएगा कि ये मुझे क्या बोल रहे हैं कि फैन बंद कर, लाइट बंद कर. हमने कुछ बोला नहीं, हमने सिर्फ उसकी तरफ देखा ऐसे कि क्या करना है क्या नहीं करना है. एक आध वीक के बाद ऐसा होगा कि जब वो बाहर आएगा ना तो देखेगा मम्मी है कि नहीं है, है तो मैं लाइट बंद करता हूँ, पंखा बंद करता हूँ, नहीं तो नहीं करता. और फिर वो जब वो करता है ना तो उस टाइम पे उसको अप्रिशिएट करो कि अच्छा आज मेरे बोले बिना तूने बंद कर दिया, वेरी गुड. तो वो चीज धीरे धीरे इंकल्केट हो सकती है. और मैंने बोला वैसे ये चीजों में हमेशा बच्चों को आपको रोल मॉडलिंग करना बहुत जरूरी है. कई बार ये होता है कि आपने नहीं किया तो भी वो नहीं करेगा एंड उसको रीजन मिल जाएगा. सी दिस चाइल्ड, मतलब आई लव दिस जनरेशन बिकॉज दे आर वेरी ओपन माइंडेड, दे आर ऑनेस्ट एंड दे एक्सेप्ट द थिंग्स कि ये मेरे से गलती हुई है, बहुत इजीली एक्सेप्ट भी करते हैं. पर उनको हमें सिर्फ मॉड्यूलेट उनकी एनर्जी को करना है और वो हो जाता है तो बहुत अच्छे से हो जाता है. True, but जैसे अब एक question है कि how to control mobile addiction in children. Maybe mobile addiction again is a different topic by itself. But इस वक्त हम देखेंगे ना सर, तो कैसा है कि मोबाइल में घुसे रहने की वजह से absent mindedness थोड़ा ज्यादा ही बढ़ गया है. So again, you know, it becomes a cause and effect कि मोबाइल में घुसे रहने की वजह से absent mindedness बढ़ गया and absent mindedness बढ़ गया तो पेरेंट्स के साथ में क्लैशेस होना चालू हो गए. सो कैन वी टेक अप दिस क्वेश्चन दैट इफ देयर इज मोबाइल एडिक्शन हाउ डू वी टेक केयर ऑफ दैट? या श्योर मैम, एक्चुअली दैट इज माय मोस्ट फेवरेट टॉपिक एंड आई मीन जितनों भी ये लेक्चर अटेंड किया ना तो मेरे यूट्यूब चैनल है ना उसके ऊपर, इसके ऊपर पूरा सेशन है जो डेढ़ घंटे का सेशन है मोबाइल एडिक्शन. सबसे इम्पोर्टेंट आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि एडिक्शन का बोलते हैं मतलब यू हैव अ कंटिन्यूअस डिजायर, आपको बस मोबाइल ही दिखता है और कुछ नहीं दिखता. आप कंटिन्यूस मोबाइल पे हो, आपके पेरेंट्स बोलते हैं कि बेटा तेरा मैक्सिमम टाइम. सी वन ऑफ माय स्टूडेंट वो केम फॉर अ काउंसलिंग, उसके पेरेंट्स बोल रहे थे कि इसको मोबाइल एडिक्शन है और वो बोलता है सर मैं तो सिर्फ आधा घंटा इंस्टाग्राम देखता हूँ. नाउ एट दैट टाइम व्हाट आई हैव डन इज बेटा मोबाइल फोन दो ना एक मिनट. उसने मोबाइल फोन दिया, उसका एंड्रॉयड फोन था, उसमें मैंने स्क्रीन टाइम करके एक ऐप डाल के दी. जैसे ही ऐप डाली इट शोड 8 hours ऑफ इंस्टाग्राम अ डे. मतलब जो हम बोलते हैं ना 8 घंटे नींद होनी चाहिए, उसकी जगह पे 8 घंटे इंस्टाग्राम था. उसको पता ही नहीं चला था, वो जो एडिक्शन हो गया था उसकी वजह से पता नहीं होता. तो उसके लिए अवेयरनेस बहुत जरूरी है. अगेन हाउ डू वी बिकम अवेयर कि हम एडिक्ट हो चुके हैं? फर्स्ट हम कोई भी जैसे आईफोन अगर हमारे पास है तो उसके अंदर स्क्रीन टाइम करके ऐप आती है, या फिर जो एंड्रॉयड है तो उसमें हमारे पास ये स्क्रीन टाइम करके ऐप आती है. इवन न्यूअर एंड्रॉइड्स में गूगल ने बहुत अच्छी ऐप दी है, दैट इज कॉल्ड एज अ डिजिटल वेलनेस ऐप फॉर चिल्ड्रन एंड फॉर टीनेजर्स एंड फॉर पेरेंट्स. तो उसको हम पेरेंट के मोबाइल के साथ लिंक कर सकते हैं. तो पहले आपको अवेयरनेस लाना जरूरी है. सेकेंड मैंने बोला वैसे कि ये जो भी एडिक्शन होता है ना उसमें आपको कंटिन्यूअस क्रेविंग होता रहता है कि मैं कुछ सोशल मीडिया पे एक्टिव रहूं, मुझे लाइक्स ज्यादा मिले. तो वो जो रिवॉर्ड मिलने के लिए उनका एडिक्शन होता है ना, उस रिवॉर्ड को हम कैसे कम कर सकते हैं कि हम कुछ और चीज में उनको रिवॉर्ड मिले. जैसे अगर वो स्पोर्ट्स में अच्छे थे उनको स्पोर्ट्स खेलने दो, वो ड्राइंग में अच्छे थे उनको ड्रॉ करने दो, वो सिंगिंग में अच्छे उनको सिंग करने दो, कुछ भी मतलब ऐसी करो जिसमें उनको रिवॉर्ड मिलना चालू होता है. थर्ड लिमिट डालना सिखाओ. सी 10 घंटा जो बच्चा 8 घंटा जैसे मैंने ये एग्जांपल दिया, उस बच्चे को मैं बोलूं कि इंडियन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स सेज मैक्सिमम 1 hour ऑफ स्क्रीन टाइम इज अलाउड, उससे ज्यादा होता है तो प्रॉब्लमेटिक है, आप 8 में से 1 घंटे पे आ जाओ नॉट पॉसिबल.
आपको 8 घंटे का 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 आधा घंटा ऐसे करके ग्रेजुअली कम कराना है। और वो ग्रेजुअली कम कराने के लिए हम उसमें लिमिट्स डाल सकते हैं। हम सोशल मीडिया में मान लो कि वो एडिक्शन में 3 अलग अलग सोशल मीडिया साइट पे फेसबुक इंस्टाग्राम सी मैम हम लोग तो सिर्फ फेसबुक वाले लोग हैं, हम लोग सिर्फ व्हाट्सएप वाले लोग हैं, पर ये बच्चे इंस्टाग्राम पे हैं, शेयर चैट पे हैं, डिस्कॉर्ड पे हैं, टिंडर पे हैं, ऐसी ऐसी ऐप है क्यू चैट जो हमें नाम भी नहीं पता है उसके ऊपर है। तो उसमें से जितनी भी ज्यादा है उसको कम करना है। कम करने के बाद हमें उनको कुछ अल्टरनेटिव तो देना ही पड़ेगा जिससे उनको अच्छा लगे। एंड एज आई ऑलवेज से फैमिली रूल्स आर देयर। अगर मैं एज अ पेरेंट आज कंटिन्यू मोबाइल में हूं तो वो बच्चा भी रहने ही वाला है। देन वी मस्ट टीच देम। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, कभी भी ऐसा मत करो कि सडनली आप उससे वो मोबाइल ले लो। सी होता ये, हमने उसको दिया, अगर हमने दिया नहीं होता तो उसके पास होता ही नहीं। और हुआ ये कि पेंडेमिक की वजह से हमें देना पड़ा है, तो सडन विड्रॉल तो कभी भी नहीं करना चाहिए, उसको ग्रेजुअली करना चाहिए। एंड देन इन सब चीजों में इंपॉर्टेंट थिंग स्क्रीन लिमिट। जितने भी पेरेंट्स हैं आप ये अगर ऐप डाउनलोड कर लोगे या गूगल की डिजिटल वेलनेस ऐप डाल दोगे तो उससे ये हो जाएगा कि वो एक टाइम के बाद बच्चा यूज ही नहीं कर पाएगा। तो वो यूज नहीं करेगा तो धीरे धीरे उसकी क्रेविंग कम हो जाएगी। वी हैव गॉट अ क्वेश्चन फ्रॉम अ 10 ईयर ओल्ड चाइल्ड। शी इज आस्किंग हाउ टू what if a child has stress. Now I really at 10 years of my age I really didn't know what stress was, but then we have children who are aware what is stress and they are asking question as to what if the child is having stressor. So could you please answer this question? So first thing, there are 3 types of stress. One is you stress, which is with everybody. Aaj mujhe lecture present karna tha to raat ko mujhe stress ho raha tha कि भाई कल मैं बराबर बोल पाऊंगा कि नहीं बोल पाऊंगा, मेरा प्रेजेंटेशन कैसा रहेगा। तो स्ट्रेस सबको होता है कि एग्जाम से पहले का स्ट्रेस है, किसी लड़की को हम प्रपोज कर रहे थे उस पहले जो स्ट्रेस होता है, तो वो सारे स्ट्रेस नॉर्मल होते हैं और यू स्ट्रेस होते हैं। पर होता ये है कि उस स्ट्रेस में हम बॉडी में जो हार्मोन सीक्रेट होते हैं कॉर्टिसोल जैसे मैंने बोला था वो सारी चेंजेस करता है, तो वो प्रॉब्लम हमें तब आती है, हम उससे अडप्ट होना चालू हो जाते हैं। जब हम अडप्ट हो जाते हैं ना तो वो धीरे धीरे कम होना चालू हो जाएगा। बट देन अगेन सेकेंड वेव कम्स जिसमें वो स्ट्रेस बढ़ेगा और फिर हम डिस्ट्रेस में चले जाएंगे, तो उस डिस्ट्रेस में प्रॉब्लम होगा। अब ये बच्चों को स्ट्रेस क्यों हो रहा है? फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इंपॉर्टेंट इज पेरेंटल एक्सपेक्टेशन। पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशन बढ़ गए हैं। मतलब आज मुझे याद नहीं है कि मैंने MBBS MD कर लिया तब तक माई फादर वॉज नॉट अवेयर कि मेरा बच्चा कौन सी क्लास में है। मतलब उनको ज्यादा फर्क ही नहीं पड़ता था, ये पढ़ता है स्कूल जाता है वापिस आ जाता है, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता था। हाँ, इसके रिजल्ट जब भी आता था तब वो रिजल्ट देख लेते थे, बस दैट्स इट। उन्होंने कभी ये नहीं देखा कि MBBS में एडमिशन लेना है तो कौन सी ब्रांच अच्छी है, वो मेरे पे छोड़ दिया था। पर आज हम इतना ज्यादा कि अभी से 10 साल का बच्चा, अच्छा तुझे मेडिकल में जाना है तो तुझे मिनिमम रोज दिन के 5 घंटे तो पढ़ना ही पड़ेगा, वो जब हम पेरेंटल एक्सपेक्टेशन दे देते हैं बच्चे में स्ट्रेस आ जाता है। सेकेंड, बच्चों में अपने फ्रेंड्स के कंपेरिजन से स्ट्रेस आ जाता है। अच्छा मेरा फ्रेंड है उसके पास तो लैम्बोर्गिनी है और मेरे पास तो सिर्फ स्विफ्ट है, तो ये तो बहुत ज्यादा पैसे उसके पास हो गए, मुझे भी मेरे पापा के पास भी पैसे होने चाहिए। ये सब जो सोचते हैं बच्चे उनसे स्ट्रेस आता है। तो इन सब चीजों में जो एंगर मैनेजमेंट का हमने बोला वो तो है ही, बट देन एटलीस्ट अ डीप ब्रीदिंग टेक्निक्स, अ योगा टेक्निक्स, एटलीस्ट एक्सरसाइज 1 आवर ऑफ डेली एक्सरसाइज। और डेली एक्सरसाइज मतलब कैसी एक्सरसाइज? इन विच योर चाइल्ड परस्पायर्स अ लॉट, उसको पसीना हो जाता है, ऐसी एक्सरसाइज वो करेगा तो बॉडी में हार्मोन सीक्रेट होंगे। मिनिमम 8 आवर्स ऑफ स्लीप, 8 घंटे की मिनिमम स्लीप चाहिएगी। बैलेंस्ड डाइट मतलब उनको फ्रूट्स वेजिटेबल्स उनके बॉडी जो भी खाते हैं उसमें 50% होना जरूरी है। इसके साथ साथ जब भी बच्चे स्ट्रेस में कुछ भी हैं देन उनको ये आदत होनी चाहिए कि वो एक्सप्रेस कर सके, वो बोल सके। अगर वो इंटरनलाइज करना चालू कर देते हैं तो वो डिप्रेशन में आ जाते हैं, पर वो जब वो बोल देते हैं कि मुझे इस चीज से स्ट्रेस है देन पेरेंट्स कैन हेल्प कि भाई किस चीज से उसको प्रॉब्लम हो रही थी, तो उस चीज से हम उनको बचा सकते हैं। बच्चों स्ट्रेस सबको आता है, इसमें प्रॉब्लम नहीं है, बट देन आपको ध्यान ये रखना है कि आप स्ट्रेस जोन में रहते हैं उसमें से स्ट्रेच जोन में भी चले जाओ कि थोड़ा सा स्ट्रेच हो जाओ कोई बात नहीं, बट डिस्ट्रेस जोन में नहीं जाओ। और जब भी जाते हैं देन Always talk to your parents, your teachers, take help from them. कोई problem नहीं है, आप उनसे बात करें।
नो बट सर एज यू रियली रियली करेक्टली सेड आजकल फर्स्ट स्टैंडर्ड के अंदर बच्चों को ट्यूशंस लगाई जाती है फोर्थ एंड फिफ्थ स्टैंडर्ड में बच्चों को रैंक्स के ऊपर यू नो देयर इज सो मच ऑफ दिस बाय द पेरेंट्स आई हैव सीन पेरेंट्स कमिंग टू स्कूल एंड यू नो आई वोंट से फाइटिंग बट टॉकिंग अबाउट इंक्रीजिंग वन मार्क हियर एंड वन मार्क देयर बिकॉज दैट इज गोइंग टू इंक्रीज द रैंक ऑफ द चाइल्ड एंड बिलीव मी दिस पुट्स सो मच ऑफ स्ट्रेस ऑन दिस चाइल्ड बिकॉज फॉर देम इट इज दैट दे हैव टू बी द बेस्ट एंड दे हैव टू डू बेटर देन द अदर्स अदरवाइज यू नो दे आर नॉट वर्थ एट ऑल So this creates unnecessary stress on the child. And what we saw was, you know, probably our parents told us that 10th and 12th, do saal mein bachcha ghoda daud gaya, toh it was like more than sufficient. But now what is expected from the child is right from senior KG, junior KG to first standard to 10th standard. Everywhere the child is expected to top, you know, iska bachcha ye class mein ja raha hai, toh mere bachche ne bhi ye class mein jana hai. So classes mein, means before the COVID times, what we saw, बच्चा एक क्लास में जा रहा है फिर दूसरे क्लास में जा रहा है फिर तीसरे क्लास में जा रहा है बच्चे को खुद का करने के लिए वक्त ही नहीं था सो प्रोबेबली ऑल दिस यू नो क्रिएटेड सो मच स्ट्रेस इन अ चाइल्ड लाइफ बट सर यू हैव बीन आई थिंक फैंटास्टिक इन आंसरिंग ऑल द क्वेश्चंस एंड द लास्ट क्वेश्चन आई विल टेक इट अप फ्रॉम डॉक्टर ज्योति चिड़गुपकर डॉक्टर ज्योति डू यू वॉन्ट टू आस्क अ क्वेश्चन या आफ्टर दैट विल बी टेकिंग अप यू नो द अनाउंसमेंट ऑफ फ्यूचर सेशंस Thank you, Archana. And really a very amazing and wonderful session today we had. Thank you very much, Dr. Prashant. I would like to ask one question specifically for girls. Dekho, abhi adolescent age mein aa gaye, toh menses shuru ho jate hai. अचानक से ये सर बेटियों का हमारे खेलना कूदना बाहर जाना आना सब पे थोड़ा सा restrictions आ जाते हैं तो Really, they get angry, गुस्सा आ जाता है ये ऐसा क्यों है हमें ही क्यों है ये बहुत सारे क्वेश्चन उसमें उनमें आ जाते हैं आई नो कि कम्युनिकेशन से और ये जो सब है उसमें से हम सिखा के उनको फिर भी मना सकते हैं फिर भी और कोई टिप्स आप दे सकते हैं इसके लिए कि ये वजह से गुस्सा ना करे यस मैम रियली अ रिलेवेंट क्वेश्चन जैसे मैंने बोला वैसे वो पीक पीरियड होता है मतलब जैसे एडोलेसेंट होता है ना उसको हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं अर्ली एडोलेसेंट मिड एडोलेसेंट एंड लेट एडोलेसेंट अर्ली इज 10 टू 12 इयर्स जब थोड़ा सा चेंजेस फिजिकल आना चालू हुआ है अब जो ये 12 टू 14 या 15 का जो पीरियड है ना मिड एडोलेसेंट उसमें क्या होता है द गर्ल इज हैविंग ऑल द बॉडी चेंजेस से फॉर एग्जाम्पल ब्रेस्ट डेवलपमेंट चालू होना पीरियड्स चालू होना ये सब जब होता है तो उस टाइम पे वो एडल्ट की तरह मतलब शी इज नाउ मैच्योरिंग टूवर्ड्स अ एडल्टहुड उस टाइम पे होता यह है कि उनमें फिजिकल चेंजेस तो आए हैं पर उसके साथ साथ उनके जो इमोशनल चेंजेस आ रहे थे मतलब वो सारे चेंजेस में जब आप उनको बोलते हो ना कि बेटे ऐसे कपड़े नहीं पहनना चाहिए मतलब आई एग्री विथ मेजोरिटी ऑफ देम वो जिनके साथ भी इतना हुआ होता है वो जब काउंसलिंग के लिए आते हैं तब बोलते हैं कि अंकल मैंने ऐसे कपड़े पहने तो इसका मतलब ये थोड़ा हो गया कि मेरे साथ ही रेप हो जाएगा मतलब वो मम्मी हमेशा ये बोलती रहती है कि ऐसे कपड़े पहन के जाते हैं तो फिर ये हो जाता है वो हो जाता है और मुझे बहुत गुस्सा आता है बट देन वी जस्ट से टू देम कि बेटा इट्स नॉट कि आप ऐसे कपड़े पहन के नहीं जा सकते बट देन आप मुझे ये बताओ कि जिस कपड़े पहन के आप घर में पेरेंट के साथ कंफर्टेबल होते हो उस कपड़ों के साथ आप दूसरों के साथ कंफर्टेबल हैं जिस कपड़ों में आप अपनी फ्रेंड्स के साथ कंफर्टेबल हो चार पांच फ्रेंड्स के साथ कंफर्टेबल हो तो बाकी सबके साथ कंफर्टेबल हो कभी कई बार ऐसा होता है कि हम मेट्रो सिटीज में ये देखते हैं कि वहां पे सब लोग ऐसे ही घूम रहे थे और उनको कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा था वो हमें ये बताएंगे बट देन यू टू से दैट वेदर यू आर कंफर्टेबल और नॉट इफ दे से कि दे आर नॉट कंफर्टेबल तो हमारा जो सिखाने वाला चीज था कि भाई ये ऐसे ऐसे नहीं होता ये होना चाहिए वो तो सॉल्व हो गया बट देन इफ दे से आई एम कंफर्टेबल देन आप जब भी उनके साथ होते हैं से फॉर एग्जाम्पल आप उनके साथ कहीं भाग गए होते और उन्होंने कुछ इस तरह से कपड़े हैं जिनसे आपको दिख रहा है कि कुछ इश्यूज हो रहे हैं तो हमें उस टाइम पे उनसे बात करनी चाहिए वो जो कम्युनिकेशन होता है वो करना चाहिए एंड द सेकेंड मोस्ट इम्पोर्टेंट इसका ना बहुत अच्छा वीडियो यूट्यूब पे आई जस्ट शेयर विद डॉक्टर अर्चना वी डोंट टीच आर गर्ल्स ओनली वी टीच आर बॉयज ऑल्सो सी से फॉर एग्जाम्पल क्या होता है कि जब लड़कियां कुछ भी इस तरह से बाहर गए होते कपड़े ऐसे पहने होते हैं सीटी मारते हैं तो वो जो सीटी मारने की चीज होती है ना उससे पेरेंट्स को तो खराब लगता ही है हो सकता है लड़की को खराब नहीं लगे कि भाई सीटी मारी उसको खराब नहीं लगा बट देन लड़कों मतलब जो पेरेंट्स होते हैं उनको खराब लगता है तो उसके ऊपर वो जो बहुत अच्छा वीडियो है ना
उसमें उन्होंने क्या दिखाया कि एक बेटे ने अपनी रिंगटोन ही रखी थी ऐसे सीटी मारने वाले ऐसे, एंड देन वो कभी कभी ऐसे किसी को ऐसे सीटी मारता था, देन हर मदर सेड टू मी कि बेटा जब मुझे कोई ऐसे सीटी मारता है तो मुझे बहुत खराब लगता है, मुझे उसके लिए बहुत खराब फीलिंग आती है कि कोई ऐसे सीटी मार रहा है। तो वो लड़की ने उस टाइम पे समझा कि नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए। सो वी टॉक टू बोथ द जेंडर्स, नॉट ओनली टू अ गर्ल बट टू अ बॉय। एंड ये जब इश्यूज आते हैं ना, तो वो इश्यू के टाइम पे आप हमेशा, मतलब हमने ये देखा हुआ कि स्किनी कपड़े पहनने में क्या जाता है, उससे कुछ वो नहीं होता, हमारे यहाँ तो सब लोग ऐसे पहनते हैं, आप जब देखो तब मुझे ये बोलते रहते हो कि ऐसे मत बैठ, ऐसे मत बैठ, ऐसे बैठने से ये होता है, ये सब चीजें आप ही बोलते हो और कोई नहीं बोलता। देन यू कैन जस्ट टॉक टू देम कि बेटा ये जो चीजें होती हैं, हम जब भी ये बोलते हैं कि द पार्ट्स वी कवर फॉर आर सेफ्टी, मतलब जो होता है, तो वो कई बार ऐसा होता है कि आपको अभी नहीं समझ में आएगा बिकॉज यू हैव नॉट गॉन थ्रू दैट फेज। सी आई स्टिल रिमेम्बर कि जो चाइल्ड अब्यूज के केसेस होते हैं उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ गुजरात के साथ मिलकर हम बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं। एंड मैम मैं ये बताना चाहूंगा कि जो हमारे चाइल्ड अब्यूज, मतलब सेक्सुअल अब्यूज की जब बात आती है ना, देन द डेटा सेज एवरी सेकेंड चाइल्ड इज अब्यूज समटाइम्स। और ये क्यों होता है, क्योंकि बच्चों को पता ही नहीं होता कि इसको हम अब्यूज बोलते हैं, हमें एज ए पेरेंट्स उनको समझाना पड़ता है, हमें उनको एग्जाम्पल्स देने पड़ते हैं। एंड देन कई बार ये होता है आपको वो बोलेंगे यू आर ओल्ड जनरेशन, नाउ वी आर अ यंग जनरेशन, बट देन सब चीजों में द इम्पोर्टेंट थिंग इज वन ओनली, टॉक टॉक एंड टॉक, एंड देन गिव देम सम रीजनेबल रीजंस। जब भी हम ये रीजंस देते हैं, मतलब जैसे ये बच्चे ही बोलेंगे, आजकल हम न्यूज़पेपर जो भी पढ़ते हैं उसमें हमें दिखेगा ही, रेव पार्टीज हुई उसमें वहां पे ये पकड़े गए, ड्रिंकिंग पार्टी थी वहां पे ये हो गया, आज इसके साथ ये हो गया, ये सब चीजें जब उनके साथ कम्युनिकेट करेंगे तो हो सकता है कि वो समझे। एंड देन जो भी हमने बोला है उनको, उनमें मतलब जैसे थोड़े एक्सेप्शंस हो सकते हैं, जैसे वो आज चार फ्रेंड्स अपने साथ एक ही जगह पे हैं, एंड देन दे आर हैविंग एंजॉयिंग सम पार्टी इन अ क्लोज होम ऑफ समवन, कि सब दूसरे भी लोग हैं, एंड देन यू कैन अलाउ कि ठीक है यहाँ पे सब लोग ऐसे हैं तो आप जा सकते हैं, थोड़ा सा निगोशिएशन उसमें डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन अगर हम कर सकते हैं तो उनको ठीक लगेगा। थैंक यू। Dr. Bandekar, do you want to ask any question? You had raised hand, Dr. Bandekar. Okay. So we have Ashok Adav, sir, with us today. Sir is past National President of Indian Medical Association Headquarters. Sir, can we have some words from you regarding the session, sir? Tejal Pataskar, you have raised hand, but we are not taking any questions because of the want of time. I think all questions have been taken up. So, Adav, sir? Okay. So, I think sir is... Hello? Yes, sir. Sir, can you just say something? नहीं, मुझे डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छा लेक्चर दिया है. मेरा खुद का किस्सा याद आया था. मुझे भी बहुत लोग एंग्री यंग मैन बोलते थे तो वो सुनाना था, और उस टाइम मुझे वो वर्ड यूज करते थे घुटने में, इसके घुटने में. तो लेकिन मैं जैसा लास्ट एंग्री यंग मैन करके ये हुआ इंसिडेंस, जब हम फोर्थ ईयर में थे और मैं कॉलेज का प्रेसिडेंट हुआ, और उस टाइम में मेरे पढ़ने में ऐसी किताब आई थी, तो फिर मैंने वो गुस्सा अच्छा नहीं है करके वो कंट्रोल करना शुरू किया, और आज मुझे बहुत से लोग बोलते कि आपको गुस्सा ही नहीं आता. मेरे घर वाले ही का एक इंसिडेंट बताता हूँ. मैं टायर वगैरह पहन के घर से स्कूटर लेके जा रहा था, तो जैसे ही वो गली से बाहर आया तो एक क्रिकेट का गंदा बॉल मेरे टाई के ऊपर, मतलब छाती के ऊपर लग गया, और पूरा मतलब कीचड़ से भरा हुआ था, तो पूरा कपड़े खराब हो गए. मैं अपने लैमिनेटर टर्न करके आया घर पे, तो हमारे घर वाले थे बच्चों को मारा क्यों नहीं, ये नहीं हुआ, तो गुस्सा नहीं आया दिख रहा कुछ भी. मैं बोला कोई ऐसा चाहता भी था कि डॉक्टर साहब आएंगे और मैं ऐसा मारूंगा उसको एक गंदा बॉल, तो भी पॉसिबल नहीं है. बोला उसने तो बैट से मारा था बॉल. बोला मैं लैबोरेटरी में जा रहा था लेकिन स्लोली था, उसने वो मारा और मैं कितना भी बचाने का ट्राई करने के पहले वो आके धड़ से मुझे लग गया.
तो मुझे गुस्सा नहीं आया बच्चों का कि बच्चे तो खेलने वाले हैं अभी वो गली में। तो मैं फिर जो डॉक्टर साहब बात बोल रहे थे आज कि हम अगर प्रैक्टिस करेंगे कोई भी एज में चालू करो, मैं जब चालू किया गुस्से पे कंट्रोल करना उस टाइम में मैं 22 इयर्स का था और मुझे पॉसिबल हो गया है ना। तो इफ यू प्रैक्टिस व्हाट डॉक्टर वाज टेलिंग टू डू, तो इफ यू प्रैक्टिस ऑनेस्टली एट एनी एज वी विल एबल टू कंट्रोल। और एंगर तो आता ही है लेकिन कंट्रोल करना अगर सीख गए तो उसके बहुत सारे एडवांटेज है। नाउ पीपल एक्सेप्ट मी वेरी नाइसली, तो मुझे गुस्सा करने के ज्यादा संबंध भी मतलब चांसेस भी नहीं आते। तो वेरी नाइस टॉक, आई वॉज कम्प्लीटली लिसनिंग टू हिम, थैंक यू वेरी मच एंग्री यंग मैन, थैंक यू, थैंक यू। Thank you, sir. Thank you so much, sir. Thank you, Adav sir, for those lovely words. And really, Dr. Kariya, I cannot thank you enough, because in today's age, you know, the age is so fast and the generation X has progressed to generation Z. And with their, you know, the speed of their grasping power, or, you know, the way they do things, everything has increased. Similarly, I think the way they react to a situation has also changed differently. And yes, we as parents are in a better position to take care of things, provided we are aware of how to tackle the situation. You have spoken about certain lovely things, accept anger as a normal emotion, keep an anger diary, be aware of your triggers. You have spoken about how to calm down, different tactics of how to calm down. Keep a bulletin board for family at home. Keep an anger-free zone at home. Do positive self-talk and make a happiness jar. I think beautiful take-home messages, beautiful small pointers. If we practice at home, I think it's not really difficult. I cannot say really that we can nullify it. We can totally get rid of it, because it's just not possible, as it is a normal emotion. But bringing it from an unhealthy emotion, we can definitely work towards making it a healthy emotion where the family balance is not lost. That kind of an anger can be gotten rid of. So thank you, Dr. Kariya. And we really, really are very, very grateful to you for conducting this wonderful session. And from Mission Pink Health, IMA Maharashtra State, I take this opportunity to present to you this certificate of appreciation. Is my screen visible? Yes. So this from Mission Pink Health, IMA Maharashtra State, we present to you the certificate of gratitude for giving your expert guidance during the community guidance webinar on anger management in children, organized by Mission Pink Health, IMA Maharashtra State, on Sunday, 23rd January 2022, under Teen Talk series. So thank you so much, Dr. Kariya. And before we end this session, I would like to make announcement for our next session. Today's session will be available. The recorded session will be available on our YouTube channel, which goes by the name Teen Talk, T-E-E-N in capital, T-A-L-K in capital. And I have already put the link to this YouTube channel in the chat box multiple times. So our next session is on 6th of February on a Sunday at 11 a.m. And this particular session is on time management in children. So basically, we have seen, you know, children face a lot of time management issues, and majority of students today struggle with managing their time effectively, leading to decrease in their productivity levels and increase in the stress levels. Because they have lot many things to do, but they do not know how to fit it in a day. And rather, they tend to miss out on important parts, important things, and probably give away their time to not so important things. And when it comes to meeting a deadline or the exams or something like that, it invariably leads to a lot of stress. So our next session is on time management in children. And we have expert Dr. Kavita Kareer, who is an expert in this particular topic. She will be covering this topic for us on 6th of February, Sunday at 11 a.m. in the morning. And the flyer and the brochure will be soon shared with all of you. So with this, I thank everyone. I thank Dr. Prashant Kariya for sparing his valuable time. And of course, to all the participants who have joined us here today. And I now hand it over to Dr. Jyoti Chidgupkar for a formal vote of thanks.
Yes, thank you, Archana. Really, I am very, very thankful to Dr. Prashant Kariya for this amazing, wonderful session, which have guided every parent, every student, all the teachers regarding anger management, which was, as you said, that this is a very, this is a topic which is very near to our hearts. And the management, sir, you have guided us is really, I hope it will be very helpful to each and everyone who have attended and who will follow the YouTube for off team talk. Thank you very much, sir. And be with us henceforth also. I request you. I am very thankful to Dr. Pinge sir, Dr. Pate sir, and team IMA Maharashtra State, Dr. Adav sir, for attending this session. I thank you very much, Dr. Archana Pate ma'am, for conducting very successfully and very prettily this session and great interactive session, conducting great interactive session. Also, thankful to all attendees and all the members of Mission Pink Health and all the members of Indian Medical Association. Thank you very much. Let's meet in the next session for time management. Thank you very much. Yes, so we have conducted multiple sessions previously before this under Mission Pink Health, under the Teen Talk series on various issues. This is what we do on every alternate Sunday. We take up sessions related to adolescent health awareness. And this is basically awareness program for the community. So please do take advantage. All the recorded sessions which have been undertaken previously, they are available on our YouTube channel. So please do like and subscribe to the YouTube channel to see the previous programs, to see the recording of today's session. By today evening, it will be uploaded. And of course, to see all future videos on our Teen Talk channel. So thank you so much, everybody, and wish everyone a happy Sunday. Thank you so much. Thank you. Thank you very much.